Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. So very good afternoon, my dear aspirants. I am Dheeraj and I welcome you all in the testbook.com and I'm here to provide you the best I have. So Bacha Party, सबसे पहले सभी को राम राम, नमस्ते, आदाब, सलाम, शशि अकाल. So Bacha Party, once again I came back with another brand new session for what, my dear, mock test number 9 for the HPCL HAL, and it is for mechanical engineer, right? Yes or no? So before starting the session, let me check. Yes, I can see that few people have already joined. So Bacha Party, those who have joined, they have to do hit like, share and subscribe the channel. And one more thing, it's a request that you can mark your attendance by hitting on a like button, as well as you have to share the link of this video in your social media group so that your maximum of your friends and family member will get benefited of this session, those who are looking for HPCL or HAL mock test. Okay, so before starting the session, I want to let you know, if you are interested in HPCL mechanical life coaching, then my dear, you can enroll yourself in this course, my dear. And aapko jo link hai, the link will be provided in the description of this video, my dear. You can use my code DHEERAJD so that you can get additional 20% off. So this is all about what, my dear, technical batch. If you are interested in non-tech, then my dear, also we have a batch for this, for the HPCL live coaching, my dear. It is non-technical batch and you are getting it just for ₹1999. And if you use my code DHEERAJD, you will get additional 20% off again. Okay. And my dear, this is mechanical junior life coaching. If you are interested in, you know, junior engineer life coaching for SSC, JEE, RRB, JEE, DMRC, that is all in one. So you can enroll again. And the link has been provided in the description of this video, my dear. You can again use my code DHEERAJD so that you can get additional 20% off. Right. And my dear, this is all about RVNL, JEE mechanical life coaching. Uske liye kaafi samay mil chuka hai aapko preparation ke liye. So Bacha Party, don't waste your this time. And you can prepare thoroughly by the help of RVNL JEE Mechanical Life Coaching by the testbook.com. And again, you can use my code DHEERAJD so that you can get 20% off, my dear. And if you are interested, no, giving lot many mocks, then I want to tell you there is a mega sale offer for the yearly textbook pass. You are getting it just for ₹299. And you are getting what, my dear, 170 plus courses and 15,000 plus mock test. Okay. And that will be available in the website as well as in the app. Textbook app you can download from the Google Play Store or my dear Apple Play Store. It is available on both. Okay. So these are the various offers and opportunities for you guys by the testbook.com. Bacha Party, right now it's time to begin our sessions. Right now it's 3-1. Very, very good afternoon. Yes, Pawan, Rahul, Sanjeev, Ashwini, all of you. So here we go, my dear. Chale aage. So here. See. Kya puch raha hai? The spring stiffness K has 10 coils. Okay, in it. It is cut in such a way that the new spring has 8 coils. What is stiffness? So, my dear, you know that stiffness formula. That is what, Bacha Party? It is GD4 divided by 8. 8 what? My dear, what, my dear? 8. Kya hota hai? 8 WD cube N. Right now? So, my dear, can I say stiffness inversely proportional to N? N is what? Number of turns. Correct. So, my dear, we have to find out K2 by K1 is equal to what, my dear? N2 by N1. Right? Yes or no, Bacha Party? Yes, my dear. So, K2 by K1 will be what, my dear? N1 by N2. So, sorry, it is N1 by N2, not N2 by N1. It is N1 by N2. So, N1 is what, my dear? 10. Now, we have 8. Correct. So, it should be what, my dear? 1 point. How much? It is 1.25. It is what, my dear? 1.25. So definitely K2 will become what, my dear? 1.25 of K1. So my answer will be what, my dear? Number 1. My answer will be number 1. Hi, Mr. Perfect. You are most welcome to the session. Bacha Party, can you let me know the answer for this one? I'm not getting a reply. Yes, what happened, everybody? Very good. Akshay. Signali Akshay, it's not 2. It should be number 1. Okay. होता है जो डिस्क्रिप्शन में दिया है जो कि पहले पीडीएफ डाउनलोड हो जाता था. संजीव कुमार, आपको जो है ना, आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा. अभी वहां पे डायरेक्ट डाउनलोड का ऑप्शन नहीं है. आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा एंड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के बाद आपको वहां से पीडीएफ मिल जाएगी. ओके, आई होप यू गॉट इट. चले आगे बच्चा पार्टी. हियर आई गो. संजीव, आई होप आपकी क्वेरी क्लियर हो गई होगी. व्हाट इज द स्ट्रेन इन द बार हैविंग क्रॉस सेक्शनल एरिया 50 mm² सब्जेक्टेड टू 10 kN axial load, assuming young modulus is equal to this. They are asking for what, my dear? Strain.
दे आर आस्किंग फॉर स्ट्रेन बच्चा पार्टी. क्या पूछ रहे हैं वो लोग? स्ट्रेन पूछ रहे हैं. क्या पूछ रहे हैं? स्ट्रेन माई डियर. सो यू नो दैट माई डियर, स्ट्रेस इज इक्वल टू क्या होता है? स्ट्रेस इज इक्वल टू होता है पी बाय ए. और स्ट्रेस इज इक्वल टू क्या होता है? यंग मॉडुलस इनटू स्ट्रेन इज इक्वल टू पी बाय ए. करेक्ट. यंग मॉडुलस कितना है मेरा? 2 इनटू 10 रेज टू पावर 5 इज इक्वल टू पी इज व्हाट माय डियर? पी 10 किलो न्यूटन. सो इट इज 10 इनटू 10 रेज टू पावर 3 डिवाइडेड बाय 50. माय डियर यहां से स्ट्रेन निकल जाएगा एंड स्ट्रेन विल कम अराउंड माय डियर हाउ मच? इट शुड बी हाउ मच? इट इज 0.001, राइट? It is 0.001. I hope everybody got it. पा रहा है? टेलीग्राम ज्वाइन नहीं हो पा रहा है? ओके. अच्छा संजीव जी, डेफिनेटली आपका इश्यू जो है मैं फॉरवर्ड कर दूंगा, ये डोंट वरी, हो जाएगा. डेफिनेटली विल ट्राई टू रिजॉल्व दिस इश्यू. ओके चले आगे. द एनर्जी एब्जॉर्ब इन द स्प्रिंग इज ड्यू टू, जो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है स्प्रिंग वो किसके कारण करता है? वट इज द रीजन फॉर दैट? इलास्टिसिटी तो गलती से मत बोलना. Don't say elasticity. It is what, my dear? It is very good. Some people have answered. Very good. Resilience. Very good. Resilience, my dear. क्या होगा? Resilience होगा. Very good, Shiva. Sanjeev, you are most welcome, my dear. It is one. Very good. The stress-strain relationship for the perfectly rigid material. यहाँ पे आपको diagram दी नहीं है. Stress-strain relationship for perfectly rigid material. My dear, क्या होगा? परफेक्टली रिजिड मटेरियल के लिए क्या होगा? परफेक्टली रिजिड जो है, इट शुड बी लाइक दिस ओनली. ये क्वेश्चन को छोड़ दो, सिर्फ ऐसा आएगा राइट ना, उसमें कुछ नहीं होगा. करेक्ट ना? यहाँ पे दिया नहीं, इस क्वेश्चन को जाने दो, बट अब डायग्राम ऐसा कुछ आएगा उसमें. आर्टिफिशियल वेरिएबल इज इंट्रोड्यूस इन द सिंप्लेक्स मेथड टू. किस लिए इंट्रोड्यूस करते हैं आर्टिफिशियल वेरिएबल? सिंप्लेक्स मेथड में आपने देखा होगा वी हैव इंट्रोड्यूस वन आर्टिफिशियल वेरिएबल. सो व्हाट इज द पर्पस ऑफ इट, राइट? सो बच्चा बाटी क्या पर्पस होता है? राइट माय डियर, क्या होता है, क्या करता है ये? इट कन्वर्ट द इन इक्वेशन विद द साइन ग्रेटर देन और इक्वल टू इन द फॉर्म ऑफ इक्वेशन. करेक्ट ना? याद आ रहा हो सिंप्लेक्स मेथड अगर आपने सॉल्व करी हो तो. वेरी गुड. वाई एक्सिस यहां पे. वेरी गुड. अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं बात करूं बेसिक वेरिएबल की वैल्यू क्या होती है? बेसिक वेरिएबल जो होता है उसकी वैल्यू क्या होती है? बेसिक वेरिएबल. हाँ जी बच्चा पार्टी. जो बेसिक वेरिएबल वैल्यू होगी इसकी वैल्यू क्या होगी बच्चा पार्टी? कैन यू टेल मी वैल्यू क्या होगी? वैल्यू अदर देन जीरो. बस जीरो नहीं होगी. अब वही अगर बात करूं, इफ आई टॉक अबाउट लाइक नॉन बेसिक वेरिएबल, देन माय डियर If I talk about non-basic variable, so it should not be in basic solution, not be in basic solution, and value kya hogi iski? And value is zero. Value kya hogi? Zero hogi. What about slack variable? Yes, my dear. Slack variable kis liye use karte hain? Slack variable. स्लैक वेरिएबल यूज होता है टू एलिमिनेट व्हाट माय डियर? टू एलिमिनेट लेस देन साइन. जो लेस देन का साइन होता है उसको एलिमिनेट करने के लिए. और जो सरप्लस होता है, सरप्लस जो वेरिएबल होता है, इट इज यूज टू एलिमिनेट व्हाट माय डियर? ग्रेटर देन साइन. ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ लेगा कभी कभी, ठीक है? वेरी गुड. वेरी गुड आफ्टरनून प्रूनिंग वाइब्स. सो इट शुड बी व्हाट माय डियर? ग्रेटर देन साइन को एलिमिनेट करता है ये, ठीक है ना? सो कीप इन माइंड दैट बेसिक वेरिएबल, नॉन बेसिक वेरिएबल, वी हैव स्लैक वेरिएबल, वी हैव सरप्लस वेरिएबल, ठीक? सो हियर आई गो बच्चा बाटी. मीन रेट ऑफ कंजम्पशन ड्यूरिंग लीड टाइम आर मल्टीप्लाइड बाय मीन लीड टाइम इज इक्वल टू माई व्हाट माई डियर? ये क्या होता है? हाँ जी बच्चा पार्टी, बफर स्टॉक क्या होता है? इट इज बफर स्टॉक. यस और नो? अरे बोलो रे बच्चा पार्टी, बफर स्टॉक क्या होता है? बी यू एफ ई आर, बफर स्टॉक. इट इज व्हाट माय डियर? कंजम्पशन ड्यूरिंग लीड टाइम, दैट इज व्हाट माय डियर? डिमांड. डिमांड मल्टीप्लाइड बाय व्हाट? लीड टाइम. ये क्या होगा माय डियर?
ये क्या होता है? बफर स्टॉक होता है. इट इज वॉट माई डियर? बफर स्टॉक. यस, वॉट अबाउट अदर पीपल? बच्चा पार्टी बी फास्ट. इट इज वॉट? वॉट हैपन? यस बच्चा पार्टी. यस प्रेम, संजीव, मिस्टर परफेक्ट, अनिश, शांति, संजीव, वट हैपन? नॉट गेटिंग अ रिप्लाई ओवर हियर. इट्स नंबर टू. इट शुड बी नंबर टू माई डियर. नंबर टू होगा. दैट इज वॉट? इट्स बफर स्टॉक, नॉट सेफ्टी. ठीक है, बफर स्टॉक होगा वो, सेफ्टी स्टॉक नहीं होगा. राइट, हियर आई गो. व्हेन ऑर्डर क्वांटिटी इंक्रीजेस द ऑर्डरिंग कॉस्ट. जब आप ऑर्डर क्वांटिटी मतलब ईओक्यू जो होता है, क्यू की क्वांटिटी अगर आप इंक्रीज करते हैं, देन व्हाट अबाउट द ऑर्डरिंग कॉस्ट. माय डियर, आपको पता होना चाहिए, आपने ग्राफ देखा है ये. यहां पे आप कॉस्ट को प्लॉट करते हैं और यहां पे आप क्या करते हैं? नंबर ऑफ क्वांटिटी. करेक्ट ना? यस और नो? एंड ग्राफ कुछ ऐसा आता है. तो जैसे जैसे क्वांटिटी बढ़ते जा रही है, कॉस्ट क्या होती है? डिक्रीज. तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डिक्रीज. ऑप्शन क्या होगा? डिक्रीज. इट्स नॉट इंक्रीज. आई होप एवरीबॉडी गॉट इट. यस और नो? इट्स नंबर टू. कौन सा होगा ऑप्शन बच्चा पार्टी? ऑप्शन कौन सा होगा? इट शुड बी डिक्रीज. आई होप एवरीबॉडी गॉट इट. ऑप्शन क्या होगा? डिक्रीज माय डियर. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. चले आगे. फॉर टू ज्योमेट्रिकली सिमिलर शाफ्ट ऑफ द सेम मटेरियल हैविंग डाया रेशियो. डाया का रेशियो क्या है? 2:1 है. द स्मॉलर वन हैज अ टॉर्क कैपेसिटी ऑफ 1 kg/m. देन द लार्जर वन विल कैरी. जो लार्जर वाला रहेगा वो कितना कैरी कर पाएगा? जो लार्जर वाला होगा वो कितना कैरी कर पाएगा? एंड डायमीटर के रेशियोस दिए हुए हैं. राइट, यस और नो माय डियर? यस और नो बच्चा पार्टी? सो आपको पता है दैट इज टाउ इज इक्वल टू क्या होता है? टाउ इज इक्वल टू होता है सर 16T/π/d³. तो मैं ये बोल सकता हूं मेरा टॉर्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? डी क्यूब के. यस और नो बच्चा पार्टी? यस और नो माय डियर? यस. ओके, सो अब मेरी बात देखो. ये एक कैप अगर लो तो मेरे को बताओ, अगर T2 बड़ा है तो T2/T1 क्या हो जाएगा माय डियर? D2/D1³. तो कितना आ जाएगा ये? 8 times. सो 8 times T1 नहीं आ जाएगा. सो इट शुड बी व्हाट? 8 kg/m आ जाएगा. बिकॉज पहले वाले का 1 दिया हुआ है. पहले वाले का क्या दिया है बेटा? 1 दिया हुआ है. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. चले आगे. शेयरिंग यल स्ट्रेंथ. द शेयरिंग यल स्ट्रेंथ इज रिलेटेड टू टेंसाइल यल स्ट्रेंथ एज As what my dear? Guess shearing yield strength. That is what? Guess and stress का याद आ रहा है 0.577 मैंने लिखा के दिया था आपको. Maximum shear stress theory में, maximum shear stress theory तो जो थी हमारे पास, क्या लिखा के दिया था मैंने आप? SSY/SY is what my dear? 0.577. That is option number 3. Option number 3. Very good. Here I go my dear. चलो आगे चलते हैं. ऑप्शन नंबर 3. हियर आई गो माय डियर. मोहर सर्कल कंस्ट्रक्शन इज वैलिड फॉर बोथ स्ट्रेसेस एज वेल एज द एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया. बिकॉज रीजंस क्या है? बिकॉज वैलिड क्यों? क्योंकि जो एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया है एंड स्ट्रेसेस है, ये क्या है माय डियर? बोथ, दोनों के दोनों क्या है? सेकेंड ऑर्डर टेंसर्स है. कौन से टेंसर्स है ये? Second order tensors, both of them are second order tensors, my dear. So it should be what? Both are tensor of second order. That is number two. That is number two. Very good, Rahul. Pruning wipes? No, it's not 3. It's 2, beta. Ashish Singh, very good. So here I go. I don't know. आज का speed आपका reply देने का बहुत slow है. I don't know कि मेरे को कम slow मिल रहा है. I don't know, my dear. Here I go for next one. A helical coil spring with wire dia D and mean coil dia capital D is subjected to axial load. A constant ratio of capital D and small d has to be maintained such that extension of the spring is independent of D and D. What is the ratio, my dear? What is the ratio? Ratio kya hoga? Ratio kya hoga? I hope aapko question samajh mein aa gaya jo pucha hai usme. I hope question samajh mein aa gaya hoga. Correct na? Yes or no? Yes, my dear. So now, what is answer? Answer क्या होगा बच्चा पार्टी? तो आपको पता होना चाहिए स्टिफनेस क्या होता है.
स्टिफनेस इज इक्वल टू क्या, अभी हमने देखा था स्टिफनेस क्या होता है माय डियर, स्टिफनेस इज इक्वल टू डब्ल्यू बाय डेल्टा होता है, राइट सर। तो डब्ल्यू डेल्टा तो आपको पता है, तो माय डियर ये कितना आ जाएगा, ये कितना आ जाता है, मैं डायरेक्ट लिखता हूं, ये आता है बच्चा पार्टी जी डी फोर डिवाइड बाय एट एट, हाँ या ना बच्चा पार्टी, एट डी क्यूब एन, करेक्ट यस सर नो। सो माय डियर इट इज व्हाट, आंसर क्या होगा फिर, आंसर क्या होगा बच्चा पार्टी, सो आंसर विल बी, इट शुड बी नंबर वन, इट शुड बी नंबर वन, वेरी गुड, इट शुड बी नंबर वन, नॉट थ्री, नॉट थ्री, इट्स नंबर वन, नो टू। आई होप एवरीबडी गॉट इट, इट्स नंबर वन। चलो आगे, प्रेशर इनसाइड थिन सिलेंड्रिकल वेसल ऑफ थिकनेस टी एंड रेडियस आर द हूप स्ट्रेसेस। देखो यहाँ पे क्या बोला है, थिन सिलेंड्रिकल, राइट, सो दे आर आस्किंग दैट हूप स्ट्रेसेस, हूप स्ट्रेसेस यू नो दैट माय डियर इट इज व्हाट, पी डी वाई टू टी, करेक्ट, सो इट्स डी वाई टू, डी वाई टू क्या हो जाएगा माय डियर आर, सो इट शुड बी पी आर वाई टी ओनली, करेक्ट, इट शुड बी पी आर वाई टी ओनली, दैट इज व्हाट माय डियर नंबर वन, दैट इज नंबर वन, वेरी गुड, आई गॉट इट माय डियर, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट। कंफ्यूज ना हो, सिंपल से क्वेश्चन है, बस उनको देखना है, एनालाइज करना है, आंसर कर देना है, ठीक है। टेंसाइल फोर्स पी न्यूटन इज अप्लाइड ग्रेजुअली ऑन प्रिज्मेटिक बार ऑफ लेंथ एल मीटर एंड एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इज ए मीटर स्क्वायर, द स्ट्रेन एनर्जी स्टोर इन द बार, सी कौन सा बार है ये, प्रिज्मेटिक, प्रिज्मेटिक बार है, तो डेल्टा क्या हो जाएगा माय डियर, पी एल वाई ए हो जाएगा, ये आप जानते हैं। एंड माय डियर स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, दैट इज हाफ ऑफ क्या होता है माय डियर, पी इंटू डेल्टा, राइट, सो हाफ ऑफ पी इंटू पी एल बाय ए, सो ये हो जाएगा माय डियर पी स्क्वायर एल अपॉन ट्वाइस ए, पी स्क्वायर एल अपॉन ट्वाइस ए, सिंपल डेफिनेशन का यूटिलाइजेशन किया है यहाँ पे, बाकी कुछ नहीं किया है, जो भी डेफिनेशन है उसको यूटिलाइज कर लिया फॉर हैविंग आंसर। अविनाश यादव बच्चा पार्टी और मोस्ट वेलकम शिवा, वेरी गुड, सो आंसर विल बी व्हाट माय डियर, इट्स इट्स नंबर थ्री, ठीक है। पूरन सिंह वेरी गुड, नंबर थ्री इज करेक्ट। 2500 किलो जूल पर मिनट हीट इज अप्लाइड टू द इंजिन एट 1200 केल्विन, इट रिजेक्ट्स हीट एट 1500 किलो जूल पर मिनट एट 600 केल्विन, दिस टाइप ऑफ इंजन इज, अभी पता चल जाएगा इंजन पॉसिबल है इम्पॉसिबल है। देखो ईटा कैर नॉट निकाल दे, मतलब ईटा मैक्सिमम निकाल लें, सो ये क्या होगा माय डियर, इट इज व्हाट 600 बाय 1200, कितना आ रहा है ये 1/2, मतलब कितना एफिशिएंसी 0.5 आएगी, मतलब मैक्सिमम एफिशिएंसी कितनी है 50%, 0.5 मतलब 50%। अब जो ईटा एक्चुअल आएगी वो कैसे आएगी माय डियर, देखते हैं। सो हीट सप्लाइड, हीट सप्लाइड कितना है 2500, हीट रिजेक्टेड मतलब 1500 एंड हीट सप्लाइड अगेन 2500, ये बचा कितना बेटा 1000 डिवाइड बाय 2500, करेक्ट, ये क्या हो जाए 2500 × 100, करेक्ट, ये जीरो इससे कैंसिल, ये आएगा 0.4, मतलब 40% आएगी, मतलब देखो एक्चुअल इफिशियंसी कम है किससे, मैक्सिमम वन से, तो ये इंजन क्या होगा, पॉसिबल मतलब प्रैक्टिकल, पॉसिबल मतलब प्रैक्टिकल। यहाँ पे कोई भी, यस बच्चा पार्टी प्लीज लेट मी नो, इज देयर बफरिंग, कूलिंग वाइज बोल रहा है बफरिंग हो रही है, यस राहुल भूपेंद्र शांति, कोई बफरिंग हो रही है, अविनाश, अविनाश कोई बफरिंग हो रही है क्या, is any kind of buffering is there, please let me know, Rahul, Shanti, Shiva, is any buffering is there, no, see, aap, crooning vibes, Akash, aapko mil gaya hoga answer, very good, so here I go, enthalpy is an, of system, and its unities, so enthalpy, kya hai my dear, it is, extensive property, right, and iska unit kya hoga, bachcha party, kilojoule per kg, hai na, राइट ना, किलो जूल पर केजी होगा कि नहीं, ये सर नो, मैं बार बार रुका हुआ इस पे, यूनिट क्या होगा, यूनिट क्या होगा, यूनिट क्या होगा, सी देखो मैंने बात वही बोली एंड द पीपल आर आंसरिंग द सेम थिंग, सी सूर्या, शांति, राहुल, एवरीबॉडी हैव आंसर द किलो जूल पर केजी, माय डियर इट्स रॉन्ग आंसर, इट्स नॉट किलो जूल पर केजी, जानबूझ के लिखा मैंने वहां पे, आई वांट टू टेल यू कि ये जो ये होगा सिर्फ किलो जूल, अगर ये जो आंसर होता है स्पेसिफिक एंथैल्पी, स्पेसिफिक एंथैल्पी का यूनिट होता है बेटा किलो जूल पर केजी,
और स्पेसिफिक एंथैल्पी लिखोगे तो ये बेटा ये क्या हो जाएगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टी। कीप इन माइंड यहाँ पे गलती से भी किलो जूल पर केजी मत लिखना, बिकॉज यहाँ पे उन्होंने एंथैल्पी पूछा है। ओके, सो आंसर विल बी एक्सटेंसिव एंड किलो जूल, दैट इज नंबर वन। ओके, यस, वेरी गुड। सो आंसर विल बी नंबर वन, सी के, वेरी गुड डियर, नॉट स्पेसिफिक एंथैल्पी। वेरी गुड शांति, संजीव, वेरी गुड राहुल, अविनाश, एवरीबॉडी इज करेक्ट। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन माय डियर। विच लॉ गवर्न्स द प्रोसेस ऑफ हीट ट्रांसफर, इसमें से कौन सा लॉ जो हीट ट्रांसफर प्रोसेस है उसको गवर्न करता है या उसको स्टैब्लिश करता है, ये आपको बताना है बच्चा पार्टी। सो विच लॉ माय डियर, कैन यू आंसर प्लीज। सो माय डियर, आपको पता है कि दैट क्लॉसियस लॉ जो था, डोंट से कि जीरोथ लॉ थर्मोडायनामिक्स, इट टॉक्स अबाउट ओनली थर्मल इक्विलिब्रियम। जीरोथ लॉ थर्मोडायनामिक्स नेवर टॉक अबाउट द डायरेक्शन। क्लॉसियस ने बोला था कि दैट हीट विल फ्लो फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर। सो आंसर विल बी, आई होप यू गॉट इट बच्चा पार्टी, वेरी गुड। सेकेंड लॉ, सेकेंड लॉ, वेरी गुड। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। जनरल एनर्जी इक्वेशन फॉर सिस्टम बॉयलर इज गिवन बाय, अब देखो ये बॉयलर एग्जाम्पल देना है यहां पर, ठीक है। ये यहां पे आया वॉटर एंथैल्पी एच वन लेकर, और यहां पे चला गया स्टीम एंथैल्पी एच टू लेकर, यहां पे आपने क्या दी हीट, करेक्ट ना। अब मेरे को ये बताओ कि ये जो Q is equal to होगा ये क्या होगा माय डियर, H2 ज्यादा होगा कि नहीं होगा? अरे हीटिंग के बाद ज्यादा हो जाएगा ना। सो H2, देखो डायरेक्ट वो इक्वेशन लिखो H1 plus V1 square by 2, फिर मैं आपको assumption बताऊं, फिर इक्वेशन निकालू, नहीं डायरेक्ट इसी चीज से समझ लो। सो माय डियर इट शुड बी वॉट, एच टू माइनस एच वन। सो आंसर क्या होगा, एच टू माइनस एच वन, वेरी नंबर वन, वेरी गुड। नाउ यू टेल मी वन थिंग, ये सेम चीज इसके लिए एप्लीकेबल होती क्या, वर्क ऑफ कंप्रेसर के लिए? बिल्कुल, वर्क ऑफ कंप्रेसर के लिए भी सेम चीज अप्लीकेबल होती है, वेरी गुड। अरे भैया काइनेटिक एनर्जी कहां से आ जाएगी श्रीकांत, इट शुड बी डब्ल्यू सी। व्हेन बॉडी सब्जेक्टेड टू टू फोर्सेस द बॉडी विल बी इन इक्विलिब्रियम इफ टू फोर्सेस, अगर दो फोर्स लग रहे हैं बॉडी में, अगर दो फोर्स लग रहे हैं बॉडी में, तो सपोज टू बी ये लग रहा है या टेंसाइल फोर्स लगा दिया, कोलिनियर होने चाहिए। अगर इसका मैग्नीट्यूड 10 है तो इसका भी क्या होना चाहिए 10। दूसरी चीज क्या है, दोनों अपोजिट इन डायरेक्शन होने चाहिए। सो कोलिनियर इक्वल एंड एक्ट इन अपोजिट डायरेक्शन, सो माय डियर इट इज कोलिनियर इक्वल अपोजिट, राइट? यस और नो बच्चा पार्टी, बच्चा पार्टी बी फास्ट। ओके, वेरी गुड मिस्टर मैकेनिकल, निगेटिव, दैट इज इसलिए बोला कर वर्क ऑफ कंप्रेसर क्या होगा। कर्टिस टर्बाइन इज एन एग्जाम्पल ऑफ, कर्टिस टर्बाइन का एग्जाम्पल कौन है माई डियर, इट इज नथिंग बट किसका है ये, वेलोसिटी कंपाउंड का। अच्छा एक बात बताओ, अगर ये कर्टिस टर्बाइन, अगर ये कर्टिस टर्बाइन टू स्टेज की है, हाउ मेनी रोज है इसमें, इसमें दो रो है, तो जो वर्क डन प्रोड्यूस बाय, और वर्क डन जो प्रोड्यूस होगा एंड वर्क डन प्रोड्यूस बाय रो नंबर वन एंड रो नंबर टू, किस कौन से रेशियो में होगा? सो वर्क डन बाय रो नंबर वन एंड वर्क डन बाय रो नंबर टू, इट शुड बी इन द रेशियो ऑफ 3:1। किसमें रेशियो होगा, 3:1। अगर ये तीन रो हो जाए तो, सो माय डियर फिर होगा 5:3:1, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज। अगर ये फोर हो जाए तो, सो 7:5:3:1, इट इज फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज एंड फोर्थ स्टेज। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे बच्चा पार्टी, वेरी गुड, वेरी गुड राहुल। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन, प्रेशर कंपाउंडिंग इंपल्स स्टीम टर्बाइन माय डियर, इट इज नथिंग बट रिएक्टिव, इट इज व्हाट, रिएक्टिव टर्बाइन। प्रेशर वेलोसिटी कंपाउंडिंग इंपल्स स्टीम टर्बाइन एंड रिएक्शन स्टीम टर्बाइन। ओके, आगे चलते हैं। अच्छा, जिस स्टीम टर्बाइन का डिग्री ऑफ रिएक्शन ये हो, जिस स्टीम टर्बाइन का डिग्री ऑफ रिएक्शन 50% है, उसको कौन सा टर्बाइन बोलते हैं, विच टर्बाइन इट इज, इट इज व्हाट माय डियर। हाँ जी बच्चा पार्टी, कौन सी टर्बाइन होगी ये, बी फास्ट, पार्सन्स, वेरी गुड, इट इज पार्सन्स। एंड सपोज टू बी अगर 100% है तो, 100% डिग्री ऑफ रिएक्शन है तो, इट इज ये हीरो टर्बाइन होगा, कौन सा टर्बाइन, इट इज हीरो टर्बाइन, वेरी गुड। पार्सन्स नॉट रिएक्शन, इट्स पार्सन्स, पार्सन इज अ रिएक्शन टर्बाइन बट स्पेसिफिक नेम विल बी मिस्टर परफेक्ट, इट शुड बी पार्सन हीरो, वेरी गुड। एन आइडियल रीजनरेटिव साइकिल इज इक्विवेलेंट टू व्हाट माय डियर, आइडियल रीजनरेटिव जो साइकिल होती है वो किसके इक्विवेलेंट होती है, किसके इक्विवेलेंट होती है माय डियर, अविनाश,
Very good. It should be option, please. Very good. It should be equal to Carnot. Carnot के बराबर हो जाएगी उसकी efficiency. ठीक है. Isothermal compression through though most efficient, but not in practicable because. But it is not practicable. Actually, practically हम उसको use नहीं करते because क्योंकि वो बहुत ज्यादा क्या है. It is very slow process. क्या है माई डियर? वेरी स्लो प्रोसेस. सो कंप्रेसर हैज टू रन एट अ वेरी लो स्पीड टू अचीव इट. राइट, बहुत स्लो स्पीड में जाना पड़ेगा. वेरी गुड माई डियर. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. कॉन्स्टेंट प्रेशर गैस टर्बाइन वर्क्स ऑन द, जो कॉन्स्टेंट प्रेशर गैस टर्बाइन है ये कौन से साइकिल पे काम करती है? हाँ जी बच्चा, अच्छा ये साइकिल कौन सी है? ये साइकिल कौन सी है? ये रिवर्स ब्रेटॉन साइकिल है. क्या है माय डियर? रिवर्स ब्रेटॉन साइकिल है क्या? बोलो भाई साहब. इट इज विच साइकिल? रिवर्स ब्रेटॉन, जो बेल कोलिमन है. इट इज व्हाट माय डियर? बेल कोलिमन साइकिल, नोन एज बेल कोलिमन साइकिल इज व्हाट माय डियर? रिवर्स ब्रेटॉन साइकिल. वेरी गुड. आरबीसी. वेरी गुड. इट इज व्हाट माय डियर? आरबीसी. ओके, जो कि यूज किसमें होती है? रेफ्रिजरेशन, इसमें एयर रेफ्रिजरेशन सिस्टम में. ओके चले आगे. एंड रैंकाइन आपको पता ही है, स्टीम थर्मल पावर प्लांट यूज होती है. विच इक्वेशन इज करेक्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ द प्रोसेस शोन बिलो? जो प्रोसेस आपको दिख रही है, एक साइकिल दिख रही होगी, ठीक है, एक साइकिल दिख रही है, उस साइकिल का आपको करेक्ट रिप्रेजेंटेशन बताना है. एज यू हैव लर्न्ड माय डियर, आपको पता होना चाहिए दैट साइक्लिक इंटीग्रेशन ऑफ डेल क्यू इज इक्वल टू साइक्लिक इंटीग्रेशन ऑफ डेल डब्ल्यू फॉर साइकिल. इट इज फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स. नाउ यू हैव टू चूज द ऑप्शन. आपको ऑप्शन चूज करना है बच्चा पार्टी. नाउ टेल मी विच ऑप्शन इज गोइंग टू बी अ करेक्ट वन. इसमें से कौन सा करेक्ट है बच्चा पार्टी? यस, थिंक एंड देन आंसर. थिंक एंड देन आंसर बच्चा पार्टी. डोंट जल्दी जल्दी में आंसर मत करना. यस माय डियर, विच वन इज गोइंग टू बी करेक्ट? सम पीपल सेड टू, अभित सेड टू. नो, सी देखो ध्यान से. साइक्लिक इंटीग्रेशन मतलब पहले ए पाथ का ले लें. ए पाथ का हो जाएगा दैट इज क्यू ए वन टू प्लस क्यू वन बी टू. साइक्लिक इंटीग्रेशन है तो दैट इज बी वन टू वन. बी ए से क्या हो गया? ए टू वन प्लस क्यू बी वन टू इज इक्वल टू व्हाट माय डियर? डब्ल्यू ए टू वन प्लस डब्ल्यू बी वन टू. दैट इज नंबर थ्री. नंबर थ्री विल बी द राइट ऑप्शन. इट्स नॉट फोर्थ, इट शुड बी नंबर थ्री. नंबर थ्री करेक्ट होगा. चेक इट आउट. जिन लोगों ने गलत आंसर किया है, एंड बच्चा पार्टी डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. सी सिंपल क्वेश्चन था तो भी गलत किया है मैक्सिमम लोगों ने. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. विच ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशन इज ट्रू फॉर वर्क रिक्वायर्ड बाय हीट पंप? रिवर्सिबल विल बी इक्वल टू इररिवर्सिबल. विच वन बच्चा पार्टी? इट्स वेरी सिंपल. बहुत सिंपल है. हाँ जी, किसमें कम लगेगा? वेरी गुड. रिवर्सिबल में सब बहुत कम लगेगा. रिवर्सिबल में बहुत कम लगेगा. सी द डब्ल्यू एच पी रिवर्सिबल विल बी लेस देन, दैट इज नंबर थ्री. नंबर थ्री विल बी राइट ऑप्शन. नंबर थ्री विल बी राइट ऑप्शन. व्हाई इट इज सो? बिकॉज बच्चा पार्टी रिवर्सिबल को वर्क इनपुट, यहाँ पे वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइसेस है, तो जो वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइसेस होंगे उनको कम वर्क इनपुट रिक्वायर्ड होगा. ओके, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट. कंसिडर द फॉलोइंग प्रॉपर्टीज. अब ये जो प्रॉपर्टीज दी इनको कंसिडर करना है. विच वन ऑफ देम इज वॉट एक्सटेंसिव? जो एक्सटेंट ऑफ मास पे डिपेंड करेंगी. डिपेंड ऑन एक्सटेंट ऑफ मास. सो माय डियर, एक्सटेंट ऑफ मास पे कौन कौन डिपेंड करेगा? हाँ जी, ये तो इंटेंसिव होगी पहले ही. राइट, स्पेसिफिक है टेम्परेचर इंटेंसिव. ये भी इंटेंसिव. एंट्रोपी ओनली, दैट इज नंबर वन. दैट इज ऑप्शन नंबर वन. राइट, ऑप्शन नंबर थ्री. कुछ लोग ऑप्शन नंबर थ्री मार रहे हैं. अरे यार भैया, क्या पूछा है? विच ऑफ द अबव प्रॉपर्टी इज और आर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी? सो इट शुड बी ओनली एंट्रोपी. ओनली एंट्रोपी ही होगी. ओके,
चलो, व्हाट इज ड्रॉप इन एंथैल्पी इन किलोजूल पर केजी फॉर स्टीम विसल विच इज परफेक्टली इंसुलेटेड एंड डज नॉट वर्क विच हैज एग्जिट वेलोसिटी ऑफ स्टीम एट 40 मीटर पर सेकेंड. माय डियर प्लीज टेल मी what is the drop in enthalpy in kilojoule per kg for a steam vessel which is perfectly insulated and does not work has an exit velocity aapko v2 diya hua hai bas 40 meter per second and aapse kya pucha hai delta h pucha hai kya pucha hai my dear delta h and it should be in kilojoule per kg my dear bataye answer kya hoga bacha but it's very simple thoda sa logic lagaoge to aasani se aa jayega ye karwa ke bhi rakha hai aapko right yes or no bacha party please tell me क्या होगा माय डियर क्या होगा अरे भाई ये इक्वेशन मिलता था याद आ रहा है धुआं धुआं सा कुछ ये इक्वेशन मिलता था हमें ये तो जीरो है सो ये क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी एच वन माइनस एच टू इट इज व्हाट माय डियर वी टू स्क्वायर बाय टू करेक्ट सो वी टू कितना दिया बच्चा पार्टी इट इज 40 का स्क्वायर बाय टू दैट इज 1600 बाय 1600 बाय व्हाट माय डियर ये 1600 बाय क्या आएगा 2 दैट इज 800 व्हाट ये जूल पर केजी होगा याद रहे इट इज जूल पर केजी बट दे हैव आस्क इन किलो जूल पर केजी सो 10 रेस्ट ऑफ माइनस 3 से 0.8 वेरी गुड दैट शुड बी 0.8 वेरी गुड ओके हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन बच्चा पार्टी डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जितने भी लोग नए हैं जो भी लोग नए हैं आई वांट टू टेल यू वी हैव अ डेली क्लास एट 3 पीएम फॉर एचपीसीएल हेल ट्रिपल पॉइंट ऑफ वॉटर विच ऑफ द फॉलोइंग टर्म इज नॉट इक्वल टू जीरो कौन कौन सी टर्म जीरो नहीं होती है इसमें से कौन सी टर्म जीरो नहीं होती बच्चा पार्ट यू हैव टू टेल मी यस और नो यस माय डियर प्लीज टेल मी देखो इंटरनल एनर्जी क्या होती है माय डियर जीरो जीरो होती है और एंट्रोपी क्या होती है जीरो बिल्कुल जीरो होती है लेकिन एंथैल्पी का क्या होता है यू प्लस पीवी तो यू तो जीरो हो जाता है बट पीवी पीवी नॉट इक्वल टू जीरो करेक्ट ना सो माय डियर यहां पे आंसर क्या होगा एंथैल्पी एंथैल्पी जीरो नहीं होती है उसकी एंट्रोपी जीरो होती है एंड एंड व्हाट माय डियर इंटरनल एनर्जी जो होगी वो जीरो होगी ठीक है आई होप यू गॉट इट बच्चा पार्टी कैन यू टेल मी वन थिंग कि यहां पे जो ट्रिपल पॉइंट वाटर होता है उसका प्रेशर कितना होता है प्रेशर कितना होता है 611 पास्कल एंड माय डियर अगर मैं बात करता हूं टेम्परेचर की तो ये होता है 0.01 डिग्री सेंटीग्रेड ठीक है ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर की हियर वी गो विच रिलेशन क्लियरली डिपेक्ट्स द एब्सोल्यूट थर्मोडायनामिक टेम्परेचर स्केल इसमें से कौन सा रिलेशन एब्सोल्यूट टेम्परेचर स्केल को बताता है ये आपको बताना है विच ऑफ द फॉलोइंग बैटमैन वेरी गुड 0.61 किलो पास्कल दैट इज 611 पास्कल माय डियर दैट्स द सेम थिंग ओके दैट डज नॉट मैटर माय डियर कैन यू टेल मी ये विच रिलेशन क्लियरली डिपिक्ट्स द एब्सोल्यूट थर्मोडायनामिक टेम्परेचर स्केल यस बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट वेरी गुड दैट इज व्हाट नंबर वन दैट इज व्हाट माय डियर Q1 बाय Q2 ये बराबर होगा किसके T1 बाय T2 के एंड अच्छा एक बात बताओ एब्सोल्यूट थर्मोडायनामिक टेम्परेचर स्केल इज विच स्केल माय डियर कौन सी स्केल है ये इट इज कैन यू टेल मी द नेम मेरे को नेम बताओ उसका नाम क्या है द मैन यू आर मोस्ट वेलकम वेरी गुड योर आंसर इज राइट शिवा कैन यू टेल मी द नेम ऑफ दिस स्केल दैट इज एब्सोल्यूट थर्मोडायनामिक टेम्परेचर स्केल नेम इज व्हाट माय डियर वेरी गुड अनिमेश दैट इज केल्विन बेटा इट इज व्हाट केल्विन ये भी पूछा हुआ एग्जाम ओके सो नाउ डायग्राम आपको एक दिख रहा होगा व्हेन इन्वर्शन इज ऑब्टेन बाय फिक्सिंग द टर्निंग पेयर इन द सिंगल स्लाइडर टैंक चेन देन इन्वर्शन फॉर्म विल बी अजी बच्चा एक लिंक नंबर 3 को फिक्स किया देन माय डियर व्हाट इट शुड बी ये कौन सा टाइप क्या बनेगा ये क्या वेरी गुड वी गॉट इट केल्विन स्केल है करके क्या बनेगा ये बच्चा पार्टी ये कैन यू टेल मी यस क्या बनेगा वेरी गुड दैट इज व्हाट ऑसिलेटिंग सिलेंडर इंजन बनेगा सर ऑसिलेटिंग सिलेंडर इंजन बनेगा वेरी गुड बच्चा पार्ट वेरी गुड अविनाश मिस्टर मैकेनिकल नो अविनाश यू आर रॉन्ग क्विक रिटर्न मैकेनिज्म नहीं बनेगा इट शुड बी ऑसिलेटिंग सिलेंडर इंजन वेरी गुड हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन देखो ध्यान से अभी आई होप एवरीबडी गॉट इट
यहां तक क्लियर है सबको? चलो आगे भाई साहब, आगे चलो। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज टर्म एज सैक्रिफिशियल प्रोडक्शन ऑफ द मेटल? तो मैं बता दूं, इसको ना सैक्रिफिशियल प्रोडक्शन ऑफ द मेटल, इसको ना गैल्वनाइजिंग बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? गैल्वनाइजिंग। क्या बोलते हैं? गैल्वनाइजेशन या गैल्वनाइजिंग बोलते हैं आप, गैल्वनाइजेशन बोल दीजिए आप, ठीक है? बात एक करते क्या है हम गैल्वनाइजेशन में, गैल्वनाइजेशन में हम क्या करते हैं, जिंक का कोटिंग जो होता है ना वो मटेरियल के ऊपर लगाते हैं, इसके वजह से क्या हो उसको प्रोडक्शन मिले, क्रोजन वगैरह ना हो उसका, दैट इज व्हाट जिंक का कोटिंग लगाते हैं, ठीक है? अच्छा एक चीज बताओ, यहां पर जो टीनिंग लिखा हुआ है, टीनिंग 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 मीन्स व्हाट माय डियर? इसमें क्या करते हैं, इसमें ग्राउट आयरन या स्टील पे हम किसका कोटिंग करते हैं? टीन का कोटिंग करते हैं। किसका कोटिंग करेंगे बेटा? टीन का। किसका? टीन का। सैक्रिफिशियल प्रोडक्शन दैट मीन्स गैल्वनाइजेशन, ZN का कोटिंग करेंगे उसके ऊपर। When moist air passes through a bed of silica gel, first of all, ये silica gel किस लिए use होता है? It is what my dear chemical that has been utilized for dehumidification purpose. Chemical that is utilized for dehumidification purpose. किस लिए utilize होता है ये? Dehumidification के लिए. Sorry, और कौन सा dehumidification होता है? Adiabatic. Adiabatic dehumidification. So my dear, जब adiabatic dehumidification होगा, so what will happen? ऐसा कुछ माय डियर, ड्राइव अप टेम्परेचर क्या है? पहले यहां था, अब कहां हो गया? यहां क्या हुआ? इंक्रीज डिक्रीज। सो ड्राइव अप टेम्परेचर ऑफ एयर डिक्रीजेस, ड्राइव अप टेम्परेचर ऑफ एयर इंक्रीजेस, व्हाट हैपेंड माय डियर? क्या होगा? व्हिच वन इज गोइंग टू बी द ऑप्शन? सो इट शुड बी व्हाट माय डियर? आपको क्लियरली दिख रहा है, इट इज इंक्रीजेस। व्हाट माय डियर? अरे वही कोटिंग इसीलिए करेंगे ताकि उसके जो सरफेस है उसको प्रोटेक्ट कर सके हम लोगों। आई होप यू गॉट इट मिस्टर मैकेनिकल अनिमेश। शीट्स में होता है, आपकी जो अलमीराज आती है उनमें होता है, बहुत सारी इसमें होता है। जो अलमीरा आती है आपकी घर पे, जो अलमीरा होगी उसमें भी होती है। इट इज व्हाट माय डियर? इंक्रीजिंग। देख रहे हो इंक्रीज हो रहा है ड्राइव अप टेम्परेचर। आई होप यू गॉट इट। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन। रेफ्रिजरेशन प्लांट इफ द कंडेंसर टेम्परेचर इंक्रीजेस, कंडेंसर टेम्परेचर को क्या कर रहे हो? इंक्रीज कर रहे हो, राइट ना? कुछ ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा एंड ऐसा कुछ रहता है। अगर इस टेम्परेचर को और लिफ्ट अप करोगे तो क्या होगा माय डियर? आपका वर्क इनपुट क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा। वेरी गुड, इट शुड बी इंक्रीज। आई होप यू गॉट इट माय डियर। चले आगे। इट शुड बी इंक्रीज। वेरी गुड, इंक्रीजेस। Here I go for next one. Increase हो जाएगा ना, यहाँ पे क्लियर दिख रहा है TS डायग्राम पे। इवापोरेटिव एयर कूलर यूज इफेक्टिवली। देखो इवापोरेटिव एयर कूलर जो होता है इफेक्टिव कब होता है? जब माई डियर मेरा क्या होता है, WBD हाई हो। WBD है क्या सर? ड्राइव अप टेम्परेचर एंड वेट बल्ब टेम्परेचर का डिफरेंस। ये कम होना चाहिए, ये ज्यादा होना चाहिए। जितना ज्यादा ये हाई होगा उतना अच्छा इफेक्टिव होगा वो, जिसका जिसका हम यूटिलाइजेशन किसमें करते हैं बेटा? डेजर्ट कूलर में भी। ध्यान रखो, सो ड्राइव अप टेम्परेचर इज हाई एंड रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज लो। रिलेटिव ह्यूमिडिटी लो होनी चाहिए। अब सर इसका और रिलेटिव ह्यूमिडिटी का क्या लेना देना? WBD आपको बताता है क्या माय डियर? नथिंग बट व्हाट? रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपको बताएगा। ये क्या बताएगा? रिलेटिव ह्यूमिडिटी। सो ऑप्शन नंबर कौन सा लग जाएगा बच्चा पार्टी? ऑप्शन नंबर कौन सा लग जाएगा? नंबर फोर। वेरी गुड, कौन सा लग जाएगा? नंबर फोर। दैट इज व्हाट? नंबर फोर। ओके, here we go. मेरा एक क्वेश्चन है आपसे। माई क्वेश्चन इज टू यू फॉर अनसैचुरेटेड एयर। फॉर अनसैचुरेटेड एयर क्वेश्चन अगर आपको मिले तो बताइएगा जरूर कि why ड्राइव अप टेम्परेचर इज ग्रेटर देन फ्रॉम WBT। Why? क्वेश्चन है थोड़ा सा, बताइएगा आंसर क्या होगा। ऑयल सेपरेटर इज नॉट रिक्वायर्ड इन रेफ्रिजरेशन सिस्टम इफ। कब रिक्वायर्ड नहीं होगा बच्चा पार्टी? यू हैव टू टेल मी। जब माई डियर कैन यू टेल मी when it is not required? Oil separator is not required in refrigeration system if when refrigerant a very good avid refrigerant and oil kya honge? Miscible honge at all pressure and temperature, then we don't require this one, that is option number 3. Hame fir oil separator required nahi hoga. Very good Animesh, here we go my dear Shanti, Rahul, everybody,
Here we go. So what is the volume of FCC unit cell in terms of its atomic radius? Atomic radius के terms में आपको बताना है. तो my dear, atomic radius क्या होती है? Can you tell me atomic radius क्या होती है my dear? A. So A is equal to क्या होता है my dear? 2 into root 2 into R. यही होता है. अरे बोलो रे बच्चा पार्टी, यही होता है कि नहीं? अब आपको इसका वॉल्यूम निकालना है. वॉल्यूम मतलब ए क्यूब करना पड़ेगा. ए क्यूब का मतलब है 2 का क्यूब 8. इसका क्यूब मतलब क्या हो जाएगा? एक तो स्क्वायर में आएगा मतलब 2, और रूट 2 ये हो जाएगा आर क्यूब. तो माय डियर क्या हो जाएगा? 16 रूट 2 आर क्यूब. करेक्ट, ऑप्शन नंबर टू विल बी द राइट ऑप्शन. आई होप एवरीबडी गॉट इट. वेरी गुड बच्चा, चलो आगे चले आगे. Here we go. Which one of the following materials is used for cable insulation? Cable insulation, आपने देखा होगा cable जो रहती है उसको insulate करने के लिए कौन सा material utilize करता है? तो हम requirement क्या देखते हैं कि उसका dielectric strength क्या हो, high हो, right? Resistance high हो ताकि current leak ना करे, right? ये सब चीजें देखेंगे. तो हम देखते हैं my dear किसका, जो PVC होता है, polyvinyl chloride. It is perfect for it. Very good. PVC. ये हम मटेरियल साइंस में पढ़ चुके होते हैं माय डियर. पीवीसी नहीं, इट इज पॉलीविनाइल क्लोराइड. पीवीसी इज राइट. वेरी गुड सुचित पटेल, शिवा. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन माय डियर. व्हाट इज द मैक्सिमम पॉसिबल नंबर ऑफ इंस्टेंटेनियस सेंटर फॉर एन 8-link mechanism? 8 लिंक है तो क्या होगा माय डियर? क्या होगा? देखो n into n minus 1 by 2 होता है, तो it is what my dear? 8 minus 1 by 2, that is what my dear? 28. Correct? यही होगा option. 28 will be the right option. Very good बच्चा पार्टी, very good my dear. Here I go for next. चले आगे. Purpose of using differential gear in automobile is to, what is the main purpose that we utilize? क्या माय डियर डिफरेंशियल गियर को यूज करने का जो मेन पर्पस है, व्हाट इज दैट मेन पर्पस? कैन यू टेल मी? हाँ जी बच्चा, मेन पर्पस क्या है? तुषार वारेकर, यू हैव ट्राइड, वेरी गुड. कैन यू टेल मी विच वन इज माय डियर? हेल्प इन टर्निंग. वेरी गुड, वेरी गुड माय डियर, वेरी गुड. दैट्स वेरी गुड आंसर. दैट इज सम पीपल हैव टोल्ड, इसका आंसर दिया है कुछ बच्चों ने, दैट इज हेल्प इन टर्निंग. क्योंकि एक व्हील ज्यादा घूमेगा और एक व्हील कम घूमेगा, राइट ना? सो इट शुड बी हेल्प इन टर्निंग. वेरी गुड माय डियर, इट शुड बी हेल्प इन टर्निंग. वेरी गुड एवरीबॉडी, चलो आगे. सेकेंडरी फोर्सेस इन रेसिप्रोकेटिंग मास ऑन इंजन फ्रेम आर सेकेंडरी मास. सो माय डियर प्राइमरी क्या होता है? प्राइमरी क्या होता है? आपको पता है टोटल जो अनबैलेंस होता है, टोटल अनबैलेंस फोर क्या होता है माय डियर? कैन यू टेल मी? एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस थीटा प्लस कॉस ऑफ 2 थीटा बाय एन. सो इसमें से प्राइमरी कौन सा है? प्राइमरी होगा एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस ऑफ थीटा. जो सेकेंडरी होगा दैट विल बी व्हाट माय डियर? एम आर ओमेगा स्क्वायर कॉस ऑफ 2 थीटा बाय एन. तो देखो यहाँ पे थीटा पे है, यहाँ पे 2 थीटा पे है, तो सेकेंडरी वाला क्या है? डबल है. So, my dear, secondary forces are twice in the frequency as the primary forces. Correct? Number 2. Bolo, bachcha party. Yes or no? Samajh aayi baat? Yes or no? Very good. Yes, very good. That is what? Twice the frequency. Okay? Here we go for next one. Chale aage. Can we go ahead? So, here we go. The part of tooth between pitch circle and dentum circle is called my dear. जो पार्ट होता है किसके बीच का? पिच सर्कल के बीच का और डिडेंडम सर्कल के बीच का, उसको क्या बोलते हैं माय डियर? कैन यू टेल मी? हाँ जी बच्चा पार्टी, इट इज व्हाट? इट इज व्हाट माय डियर? कैन यू टेल मी बच्चा पार्टी? यस इट इज व्हाट? फ्लैंक. क्या होता है वो? फ्लैंक होता है माय डियर. सो नाउ माय रिक्वेस्ट, दैट इज व्हाट इज फेस? फेस क्या होगा? ये तो फ्लैंक हो गया. फेस क्या होगा माय डियर? इट इज डिस्टेंस बिटवीन व्हाट माय डियर? डिस्टेंस बिटवीन पिच सर्कल एंड आउटवर्ड सर्कल. करेक्ट ना? इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो क्या कहलाएगा माय डियर? फेस. दैट इज फेस. पीछे अडेंडम, दैट इज करेक्ट, दैट इज आउटवर्ड सर्कल, दैट इज वही अडेंडम हो गया. वेरी गुड अनिमेश,
ओके उसके बीच का हो गया, अपर टूथ लोअर टूथ ये सब जानते हैं आप, बताने की जरूरत नहीं है। रेशियो ऑफ डायमीटर ऑफ रिवेट होल टू द पिच, द रिवेट इज 0.25, द टियरिंग एफिशिएंसी, टियरिंग एफिशिएंसी माय डियर, टियरिंग एफिशिएंसी कितना होगा माय डियर, 1 माइनस डी बाई पी, डी बाई पी आपको दिया हुआ है राइट, डी बाई पी आपको दिया हुआ है राइट ना बच्चा पार्टी, कैन यू टेल मी, यस माय डियर। सो आपको क्या होगा 1 माइनस डी बाई पी ईटा, सो माय डियर ये क्या होगा 1 माइनस 0.25, ये कितना हो जाएगा 0.75, कितना 0.75। एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है हियर, कैन यू टेल मी जो ये रिवेट होता है, रिवेट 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 में कौन सा फैल्यूअर नहीं हो सकता, रिवेट में कौन सा फैल्यूअर नहीं हो सकता, शियरिंग तो होता है, क्रशिंग भी होता है, और कौन सा होता है माय डियर, टियरिंग भी होता है, तो कौन सा नहीं होता माय डियर, दैट यू टू टेल मी, टियरिंग इज देयर, शियरिंग इज देयर एंड क्रशिंग इज देयर, बट याद रहे कि इसमें कभी भी रिवेट, इसमें कभी भी व्हाट माय डियर, टेंसाइल फेल्यूअर नहीं होता, देयर इज नो टेंसाइल फेल्यूअर, वेरी गुड, देयर इज नो टेंसाइल फेल्यूअर, वेरी गुड माय डियर, इट हैज बीन आस्क इन द एग्जामिनेशन, ये भी पूछा हुआ है एग्जाम में, सो बच्चा पार्टी कीप इज माइंड, ठीक है, ओके, हियर वी गो, केएफ इज अ फटिग स्ट्रेस कॉन्सेंट्रेशन फैक्टर, केटी इज व्हाट माय डियर, थ्योरेटिकल स्ट्रेस कॉन्सेंट्रेशन फैक्टर, देन नॉट सेंसिटिविटी, इसको बचपन से पढ़ते आए हम लोग, क्या माय डियर, KF minus 1, KT minus 1, okay? Now my question, KF is equal to क्या define करते हैं? KF is equal to what? KF का आप मेरे को बता दो ratio क्या होता है बच्चा पार्टी? Can you tell me? Yes. Endurance limit of Yes my dear. ये हो जाता है endurance limit. Endurance limit of what my dear? Of notch free, याद रहे, याद रखिएगा इसको, notch free specimen. And my dear, endurance limit क्या होगा ये? Endurance limit of match specimen. इन दोनों का रेशो क्या कहलाएगा? KF. क्या कहलाएगा? KF. Okay. So answer will be what my dear? Number two होगा answer. ठीक है ना? KT के बारे में क्या बोलेंगे my dear? What is KT? बच्चा पार्टी can you tell me? Yes. Can you tell me? KT. KT को क्या बोलेंगे बच्चा पार्टी? Can you tell me? Yes my dear. Endurance limit of what? Notch free specimen. Right? And it is nothing but what my dear? Endurance limit of notch specimen. So but ये जो है ये actual होता है. ये actual होता है और KT क्या होता है my dear? Theoretical. KT क्या होता है? Theoretical. That you have to keep in mind. चलें आगे. Here we go. Designing a plate clutch, assumption of uniform wear condition is made because. क्यों होता है ऐसा? जब हम designing plate clutch कर रहे होंगे, उस time पे that, why we consider that UWT? Why not VUPT? हम UPT consider क्यों नहीं करते? Because notch free upon notch. Very good Animesh. That's very good. Abhit, it is closer to real life situation. That's very good answer. क्या होगा ये क्लोजर होता है रियल लाइफ सिचुएशन के एंड याद रहे कि जब भी आप कोई न्यू डिजाइन करोगे व्हेनेवर यू डिजाइनिंग समथिंग न्यू सो एट दैट टाइम यू हैव टू कंसीडर यूपीटी बट सपोज टू बी कोई इन बिटवीन क्लच आया रिपेयर करने के लिए आया समथिंग लाइक फ्रिक्शन वगैरह से रिलेटेड सो यू आर गोइंग टू यूज यूडब्ल्यूटी बिकॉज यूडब्ल्यूटी बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल लाइफ के क्लोजर होता है ओके चलो बच्चा हियर वी गो माय डियर बच्चा पार्टी डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जितने भी लोग देख रहे हैं ओके हियर वी गो For what type of strength are transverse fillet weld joints designed? जो transverse fillet weld होते हैं वो कौन से strength के लिए design होते हैं? Whether it should be, yes बच्चा पार्टी, whether it should be tensile, compressive, shear, can you tell me? Yes, जो transverse होते हैं, that is for what my dear? Very good, that is what? Very good, that is for? Tensile strength, Avinash, very good. That is for tensile strength, my dear. किसलिए करते हैं? Tensile strength के लिए. The answer will be number one. Tensile strength. Here we go. यहाँ पे कुछ लोग जो बोल रहे हैं, that is what?
यहाँ पे जो कुछ लोग ये बोल रहे हैं शियर स्ट्रेंथ, इसको हम लोग फैल्यूअर क्राइटेरिया लेते हैं टू सिंप्लीफाई द डिजाइन, फैल्यूअर क्राइटेरिया इसको लेते हैं समटाइम्स, लेकिन मेन हमारा क्या होता है टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए करते हैं उसको डिजाइन, याद रखिएगा। जस्ट टू सिंप्लीफाई द डिजाइन समटाइम्स वी टुक शियर स्ट्रेंथ एज अ फैल्यूअर क्राइटेरिया। हाँ, शियर फॉर पैरेलल फिलेट, वेरी गुड। ये जो शियर होगा अगर इसको यूज करना है तो इट इज व्हाट माय डियर पैरेलल फिलेट, पैरेलल फिलेट के लिए, वेरी गुड अभित। इफ द स्टिफनेस ऑफ द स्प्रिंग ऑफ सेंट्रिफ्यूगल क्लच इज इंक्रीज इट कॉजेस, अगर स्टिफनेस इंक्रीज करेंगे सेंट्रिफ्यूगल क्लच का देन माय डियर व्हाट विल हैपन, अगर स्टिफनेस अगर आपने इंक्रीज कर दी सो फिर क्या होगा, स्टिफनेस अगर इंक्रीज कर दी देन व्हाट विल हैपन माय डियर, इफ यू इंक्रीज द स्टिफनेस तो माय डियर क्या होगा, स्प्रिंग फोर्स इंक्रीज होगा, राइट ना। अगर स्टिफनेस अगर आपने इंक्रीज कर दी, अगर आपने स्टिफनेस इंक्रीज कर दी स्टिफनेस, तो डेफिनेटली जो स्प्रिंग फोर्स होगा वो इंक्रीज होगा, स्प्रिंग फोर्स इंक्रीज हुआ तो आपका ओमेगा इंक्रीज हो जाएगा, दैट मीन्स वॉट इंक्रीजेस द एंगेजमेंट स्पीड, करेक्ट। Number two will be the right option. Very good. Here I go for next one. What is the value of latent heat of vaporization at critical point? Critical point पे value क्या होता है latent heat का? So my dear ये देखो, अगर मैं TS diagram की बात करूं, I will draw TS diagram. मैं यहाँ पे आपको हर एक चीज दिखा देता हूँ, ठीक है। ये हो गया critical point. Latent heat यहाँ पे इतनी है, प्रेशर और नीचे होगा तो यहाँ पे इतनी हो जाएगी, देखो बढ़ रही है, और जैसे जैसे प्रेशर हमारा बढ़ता है लैटेंट हीट क्या होती है कम हो जाती है, और जैसे यहाँ पहुंचेगी इतनी हो जाएगी, क्रिटिकल पॉइंट पे क्या हो जाएगी जीरो, क्या हो जाएगी बेटा जीरो, क्या हो जाएगी जीरो जीरो, वेरी गुड जीरो, वेरी गुड। नाउ माय क्वेश्चन, नाउ लिसन टू मी, माय मेरा एक क्वेश्चन देखना, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ड्रेनेज फ्रैक्शन एट क्रिटिकल पॉइंट, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ड्रेनेज फ्रैक्शन एट क्रिटिकल पॉइंट, कैन यू टेल मी ऑल ऑफ यू, what I'm asking, what is the value of dryness fraction at critical point? Yes, Animesh, Avinash, Tushar, not defined, very good. It is not defined, that is undefined. What is value of dryness fraction in superheated region? Superheated region mein kya hogi iski value? Superheated region mein Raja Patel, Zabir Ali, very good dear. Avinash, undefined, very good. It is again undefined, my dear. It is again undefined. What is the value of dryness fraction on the liquid line, saturated liquid line? Kya hogi, my dear? Kya hoga? Zero. Vapor line mein one. Vapor line mein one. Very good. Very good. Very good. Okay. Ek baat batao. Ek diagram bana raha hu main. Agar maine aisi diagram banai hai, supposed to be. अगर आपने देखा ना, हमने रैंकाइन साइकिल कुछ ऐसा ड्रॉ किया था, याद आ रहा हो, धुआं धुआं सा ऐसा कुछ ड्रॉ किया था ना रैंकाइन साइकिल, यस और नो बच्चा वार्डिंग, वी हैव ड्रॉन द रैंकाइन साइकिल लाइक दिस, याद आ रहा हो, धुआं धुआं सा, अरे एचएस डायग्राम, यहां पे टीएस नहीं, एचएस, ऐसा कुछ जा रहा था, ऐसा कुछ जा रहा था, याद आ रहा हो। मेरे को एक बात बताओ कि अगर ये क्रिटिकल पॉइंट है मेरा, अगर जो हीट एडिशन प्रोसेस है अगर वो क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर से हो रहा है, क्रिटिकल पॉइंट के अबव है, दैट इज वो कौन सा बॉयलर है, मैं बोल रहा हूं वो कौन सा बॉयलर है, आई एम आस्किंग कि अगर हीट एडिशन क्रिटिकल पॉइंट के अबव जा रही है सो वो बॉयलर कौन सा है, विच बॉयलर दैट विल बी, वो बॉयलर कौन सा होगा, अरे भैया बेंसन, वेरी गुड, दैट विल बी द बेंसन बॉयलर, वो बेंसन बॉयलर होगा, कभी कभी डायग्राम देता है आपको एंड पूछता है दिस डायग्राम इज फॉर दिस बॉयलर दैट बॉयलर, आपको चेकआउट करना होगा किसको, ठीक किसको करना होगा, बेंसन को, ओके। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन, मोलर स्पेसिफिक हीट्स ऑफ एन आइडियल गैस डिपेंड्स ऑन, जो मोलर स्पेसिफिक फोर्ड होता है आइडियल गैस का, वंस थ्रू बॉयलर, वेरी गुड, ड्रमलेस बॉयलर, वेरी गुड, सुपर क्रिटिकल बॉयलर, वेरी गुड, सब कुछ आंसर राइट है उसमें, कैन यू टेल मी बच्चा पार्टी द आंसर फॉर दिस वन, मोलर स्पेसिफिक हीट ऑफ एन आइडियल गैस डिपेंड्स ऑन, किस पे डिपेंड करेगी, वेरी गुड, नंबर ऑफ एटम्स इन अ मॉलिक्यूल, वेरी गुड माय डियर, वेरी गुड बच्चा,
That's very beautiful. That is what, my dear? Number of atoms in a molecules. Molecules में कितने atoms होंगे वो उस पर depend करेगी, ना कि pressure या temperature पे, उससे matter नहीं करेगा. Okay? चलो आगे. Which one of the following function represents velocity potential function? So my dear, velocity potential function कौन सी line represent कर रही है? तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि velocity potential function तभी होता है जब वो Laplace equation को satisfy कर दे. अरे हाँ या ना, Laplace equation को satisfy कर दे मतलब del square phi upon del x square plus del square phi upon del y square will be zero आना चाहिए. तो अब देखते हैं कौन से equation में आता. अगर मैं इसको ले लूं, ये वाले इक्वेशन को ले रहा हूं, तो देखो पहला डेरिवेटिव क्या आएगा, ट्वाइस एक्स. दूसरा डेरिवेटिव एक्स आ गया कि नहीं भाई? पहला डेरिवेटिव क्या आएगा, ट्वाइस एक्स. दूसरा डेरिवेटिव टू आएगा राइट ना, मतलब यहां पे ये टू आ गई वैल्यू. अब मैं डेल स्क्वायर फाइव अपॉन डेल वाई स्क्वायर निकालू तो यह क्या आएगा, पहला डेरिवेटिव माइनस ट्वाइस वाई, दूसरा डेरिवेटिव माइनस टू. सो प्लस टू माइनस टू क्या हो जाएगा, जीरो. मतलब यही इक्वेशन है मेरा, वेरी सिंपल. नंबर टू, ट्रायल एंड एरर मार दिया सीधे सीधे. हमें कंडीशन पता थी जस्ट उस कंडीशन का यूटिलाइजेशन करके वी हैव फाइंड आउट द आंसर. राइट, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन आइडिया. बच्चा पार्टी, डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. इंपैक्ट लोड इज एन एग्जांपल ऑफ, जो इंपैक्ट लोड होता है हमारा, इंपैक्ट लोड जैसे कि अभी देखो ये है, ये दिख रहा, ये इंपैक्ट आया. कोई आप खड़े हो, आपके ऊपर धड़ाम से कोई गिर जाए, दैट इज व्हाट माय डियर, वो क्या है, इंपैक्ट लोड है. सो इंपैक्ट लोड मतलब क्या है, कौन सा लोड है, डायनामिक. एक और चीज बताओ, जो इंपैक्ट लोड से जो स्ट्रेसेस आते हैं वो क्या होते हैं, ग्रेजुअल से डबल होते हैं, ये भी याद रखिएगा. जो स्ट्रेसेस आएंगे दैट विल बी डबल फ्रॉम द पॉइंट और ग्रेजुअल, डबल. वेरी गुड, हियर वी गो, टू टाइम्स. वेरी गुड एनिमेश, वो टू टाइम्स होगा, डबल होगा वो. जो स्ट्रेसेस विल बी टू टाइम्स इंटू स्ट्रेसेस फॉर ग्रेजुअल, ग्रेजुअल लोडिंग जो होगी मतलब धीरे धीरे जो होगी. सेकेंड मोमेंट ऑफ एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर प्लेट हैज एसआई यूनिट. सर सेकेंड मोमेंट ऑफ एरिया मतलब सर आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात कर रहे हो, एंड सर मोमेंट ऑफ इनर्शिया मैंने पढ़ रखा है सर बीडी क्यूब बाय 12 होगा. सो बी का होगा मीटर, इसका होगा मीटर का क्यूब, ये दोनों बढ़ाएंगे मीटर का 4. वेरी गुड, ये तो सब चीजें पता है. अगर नहीं भी पता है तो कैसे होती है, थोड़ा सा कैसा बेसिक पता चाहिए यार, बेसिक पता रहेगा ना तो क्वेश्चन इजीली निकलेगा, नहीं तो हमें बहुत दिक्कत होगी. ब्लॉक ऑफ मास एम 10 केजी इज स्लाइडिंग ऑन द ग्राउंड, ठीक है, ब्लॉक है, इसका मास है कितना, 10 किलो, ठीक है, स्लाइडिंग ऑन ग्राउंड विथ अप्लाइड एक्सटर्नल फोर्स एफ, ठीक है, कैपिटल एफ लगा देंगे. The coefficient of friction between the block and ground is what, my dear? Mu. Point one. Determine linear acceleration of block. Assume the acceleration due to gravity is 10. देखो my dear, यहाँ पे mg नीचे जाएगा. इसका mg नीचे जाएगा ना, वेट, अरे भैया बोलो, और ऊपर नॉर्मल रिएक्शन जाएगी, इधर f जाएगा, एक्सेलरेशन भी इधर ही जा रहा होगा, राइट ना, f इधर लगेगा, स्मॉल f फ्रिक्शनल फोर्स इधर लगेगा, करेक्ट ना, अरे बोलो रे बच्चा पार्टी. n is equal to क्या होगा mg, f is equal, small f is equal to क्या होगा mu into n, ये हो जाएगा mu mg, right? Net force is equal to क्या हो जाएगा, net force is equal to mass into acceleration के बराबर होगा. net force मेरा क्या है, capital F minus small f, so capital F minus small f क्या है my dear, can you tell me बच्चा पार्टी, yes be fast, क्या होगा बच्चा पार्टी now, yes my dear क्या होगा जल्दी बताएं, बोलो रे बच्चा पार्टी, यस और नो माइड, यस और नो. सो इट इज एफ माइनस म्यू एम जी इज इक्वल टू एम एम इंटू ए, करेक्ट. सो माय डियर ये कितना है देखो ध्यान से, अभी पुट द वैल्यू गेट द आंसर, 20 माइनस 0.1, ये होगा 20 माइनस 0.1 इंटू एम दिया 10, जी दिया 10, एम दिया 10, एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है, बताओ एक्सेलरेशन कितना है. सो एक्सेलरेशन आपको मिलता है 1, कितना मिलता है 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, बताओ. और इसको देख के लोग डर जाते हैं, एग्जाम में देखते हैं डर जाते हैं कि यार ये क्वेश्चन सॉल्व होगा कि नहीं होगा, इजीली सॉल्व हो जाएगा, बस आपको कोशिश ये करनी पड़ेगी कि आप एटलीस्ट जो उसमें दिया है उसको अप्लाई करें. 1 मीटर पर सेकंड नहीं, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर यूनिट, यस अविनाश, चेक इट आउट,
चलो आगे चलते हैं. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. कंटिन्यूटी इक्वेशन इज सेटिस्फाइड बाय, कंटिन्यूटी इक्वेशन इज सेटिस्फाइड बाय, कौन सेटिस्फाई करेगा कंटिन्यूटी इक्वेशन को? सो माय डियर कंटिन्यूटी इक्वेशन आपको पता चाहिए इसके लिए पहले, राइट? सो क्या है माय डियर ये? क्या है? यस बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी. सो इट शुड बी नन अदर देन व्हाट माय डियर? क्या है कंटिन्यूटी इक्वेशन? डी यू बाय डी एक्स प्लस डी वी बाय डी वाई इज इक्वल टू जीरो. अगर आप देखेंगे माय डियर, डी यू बाय डी एक्स करूं अगर मैं पहला, अगर देखो ये सेकेंड वाला ऑप्शन देखो, सेकेंड वाला, तो डी यू बाय डी एक्स क्या आएगा बच्चा पार्टी? वन. एंड डी वी बाय डी वाई ऑप्शन क्या आएगा? माइनस वन. क्या हो जाएगा? जीरो. ये वाला देखो करके, देखो करके. ऑप्शन नंबर टू इज राइट. वेरी गुड. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. ऑप्शन नंबर टू इज राइट. हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन. सॉलिड ऑब्जेक्ट वेइंग 100 न्यूटन इन एयर वॉज फाउंड टू वे 80 न्यूटन, ठीक है, व्हेन फुल्ली सबमर्ज इन वॉटर. रिलेटिव डेंसिटी पूछ रहा है ऑब्जेक्ट. क्या पूछ रहा है? रिलेटिव डेंसिटी पूछ रहा है एयर की, सॉरी ऑब्जेक्ट की ना, राइट? रिलेटिव डेंसिटी माय डियर. अब आप देखो बॉयंसी फोर्स, तो माय डियर इस पे जो 100 न्यूटन वोट लग रहा है, ये वेट इज इक्वल टू क्या होगा? बॉयंसी फोर्स होगा. मतलब क्या होगा? रो मल्टीप्लाइड बाय बॉडी की मल्टीप्लाइड बाय क्या होगा? वॉल्यूम, राइट? सो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? 100 बाय रो. अरे होगा कि नहीं होगा भाई साहब? बिल्कुल होगा, राइट? अब आप देखेंगे कि इसका वेट कितना हो गया, 80, ठीक है. ये 80 कैसे हो गया? 80 कैसे हो गया? क्योंकि इसमें जो ये 100 वेट था, इसमें से कुछ ना कुछ बॉयंसी फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, करेक्ट ना? अरे बच्चा पार्टी यस और नो, इज इट करेक्ट? यस और नो माय डियर? करेक्ट ना? मेरा बॉयंसी फोर्स कितना आ जाएगा? 20. बॉयंसी फोर्स 20 आ गया. यस और नो बच्चा पार्टी? कैन यू टेल मी? यस और नो माय डियर? सो माय डियर अब ये बात देखो, ये बॉयंसी फोर्स किसने दिया? रो, रो जी मतलब स्पेसिफिक, वो मान लो आप रो इंटू जी मान के चलो, इंटू वी इज इक्वल टू ये किसका? वॉटर का. दैट इज वॉट 20, करेक्ट? यस और नो माय डियर? यस और नो? करेक्ट? यस और नो बच्चा पार्टी? सो अब मेरी बात देखो, वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या है माय डियर? वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या है? वॉल्यूम विल बी 100 बाय रो. सो रो इंटू रो ये हो जाएगा 100 बाय रो, दैट विल बी व्हाट माय डियर? 20. सो माय डियर इट शुड बी व्हाट? ये जाएगा इधर. सो हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है ऑब्जेक्ट का. सो इट शुड बी माय डियर रो बाय रो डब्ल्यू. ये क्या आ गया? 5. और यही क्या है मेरा? रिलेटिव डेंसिटी, दैट इज स्पेसिफिक ग्रेविटी. सो ऑप्शन नंबर 5 करेक्ट हो जाएगा. ऑप्शन नंबर फाइव विल बी द करेक्ट ऑप्शन. आई होप एवरीबडी गॉट इट. नाउ चले आगे. किस सबको समझ में आ गया ने कैसे निकाला इसको? एनीबडी हैव एनी डाउट्स इन दिस क्वेश्चन प्लीज लेट मी नो. एन इंक्रीज इन प्रेशर ऑफ अ लिक्विड फ्रॉम 7.5 मेगापास्कल टू 15 मेगापास्कल रिजल्ट्स इनटू 0.2% डिक्रीज इन वॉल्यूम. कोएफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी ऑफ लिक्विड इन मीटर स्क्वायर पर न्यूटन इज. हमसे क्या पूछ रहा है? हमसे पूछ रहा है बीटा. बीटा पूछ रहा है बच्चा पार्टी, बीटा. एंड हियर दे हैव ऑलरेडी गिवन व्हाट माय डियर? ये माइनस डीवी बाय वी दिया है कितना? 0.2%. करेक्ट? यस और नो बच्चा पार्टी? यस माय डियर. सो के क्या होता है मेरा माय डियर? के विल बी व्हाट? के इज इक्वल टू बल्क मॉडुलस डीवी अपॉन वी. तो ये इसकी वैल्यू दी हुई है हमें. सो माय डियर इट इज व्हाट? 15 माइनस 7.5, सो इट शुड बी 7.5. हियर वी हैव व्हाट माय डियर? 0.2 ओनली, 0.2% है. सो माय डियर व्हाट इट शुड बी? इट शुड बी 0.20 डिवाइडेड बाय 100. सो माय डियर इट विल कम अराउंड 3750. एंड इसका रेसिप्रोकल ही क्या होगा? बीटा. एंड दैट विल कम अराउंड माय डियर कितना? हाँ जी बच्चा, 1 बाय के होगा. सो व्हाट शुड बी द आंसर फॉर दिस वन? सो इट इज 2.667 इंटू 10^-4 mm² पर न्यूटन. करेक्ट? mm² पर न्यूटन. और मेरे को किसमें करना है इसको? मीटर स्क्वायर में, राइट? सो माय डियर व्हाट आई विल डू? मीटर स्क्वायर में, दैट इज 10^6 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको, राइट? यस और नो माय डियर? आई हैव टू मल्टीप्लाई बाय 10^6. करेक्ट? सो माय डियर इसको 10^6 से मल्टीप्लाई करूंगा. So it will be 2.66 into 10^-10 meter square per newton, right? So agar idhar kar dun to 0.266 into 10^-9, right? Yes or no? Number one, 1 by k, that is beta. Very good, my dear. Here we go for next one, my dear. Chale aage. Here we go.
the pressure difference between A and B for the setup is in kilopascal figure. Kilopascal mein find out karna hai. How we can find out? That's very easy, my dear. Yes. Pressure of A. Rho GH of oil. Na? Pressure of oil matlab rho of oil G. And my dear, height of oil. That is equal to. Yes, yes or no, my dear. Very good. So it should be PB. PB, ye wale point ka PB. Plus, my dear, ab kya aa gaya? Rho of oil, G, H of oil. Correct? Plus, ab kiska aega, my dear? Mercury ka. Ab kiska aega? Mercury ka. That is what, my dear, rho of HG plus G plus H of HG. Correct na? Bacha party, yes or no? So, my dear, agar mere ko PA minus PB nikalna hai, I directly put the value. Ab main value put karunga direct, okay? Value direct put karunga. So, it should be what, my dear? Mercury ko le lete hain pehle. So it is 313600 into 9.81. Correct. Plus height kitna ho jayega bachcha party? It should be 0.08. 8 kitna diya? 8 centimeter. Meter mein karenge 0.08 aa jayega. 0.08. Let me write it again. 0.08. Okay. I hope ye samajh mein aa gaya hoga aapke. Plus ab oil ka karenge. Ye jo oil ka hai, oil ka plus karenge. That is what rho kitna diya? 800. Correct. Multiplied by G. G will be what, my dear? 9.81. Ab height kitna diya hai? 13 centimeter. Matlab 0.13. Correct. Ab minus karenge. Minus karenge kisko? Again oil ka. So minus 800 into 9.81. Ye wala oil yaar. So iski gravity kitni? 9.81. Height kitni di bachcha party? Height add kar do, my dear. That is what? That is what? Ye 10 plus 13, that is 23. 23 plus 8, that is 31 centimeter. Right? Ye aa jayega, my dear, kitna? 0.31. My dear, bataye PA minus PB kitna? Isko calculate karenge aap. So you'll get the answer like 9.26. 9.26 kilonewton per meter square. 9.26 kilonewton per meter square. Bachcha party, is it clear? Image not visible. Aap 480 mein dekho, visible rahega. Avinash. 480 mein dekho, bachcha party, visible hoga. Okay, here I go. Chale aage. Here we go, my dear. The bulk modulus of water is given as 2.2 gigapascal and density of water is 1000 kg per meter cube. Speed of sound. Speed of sound in water. Aapse puch raha hai speed of sound in water, my dear. How you can calculate it? Yes, my dear. It is K by rho. Are K by rho hoga ki nahi hoga? It is under root of K by rho. K kitna hai? Gigapascal mein. कितने है माय डियर गीगा पास्कल में सो वी हैव टू कन्वर्ट इट इनटू पास्कल करेक्ट ना सो इट शुड बी व्हाट माय डियर 2.2 रो कितना है 1000 आंसर 1483 यस बच्चा पार्टी मिल जाएगा कुछ ना कुछ करना पड़ेगा रूट के बाय रो वेरी गुड माय डियर हियर वी गो रूट के बाय रो दैट्स वेरी गुड हियर वी गो माय डियर जाबिर अली वेरी गुड माय डियर हियर वी गो फॉर द नेक्स्ट वन वेरी गुड मैच द लिस्ट वन विद द लिस्ट टू यूजेस द यूजेस ओके डिवाइस है सेकंड में उसका यूज है सिलेक्ट द करेक्ट आंसर माय डियर करेक्ट ऑप्शन बताना है आपको विच वन इज गोइंग टू बी अ करेक्ट ऑप्शन सो माय डियर हियर वी गो देखो ध्यान से पिटॉट ट्यूब किसके लिए होती है माय डियर मेजरिंग फ्लूइड प्रेशर इन द पाइप नो मेजरिंग वेलोसिटी इन अ फ्लो बिल्कुल सही है मतलब इसका तो ये टू है मतलब ए का टू होगा देखो कहां है ए का टू एक ही दो में है मतलब ये ऑप्शन नहीं हो सकता बी का वन होगा छोड़ दो सी का फोर्थ होगा डी का देखो क्या होना चाहिए डी का क्या होना चाहिए बच्चा पार्टी एनिमोमीटर है इट इज व्हाट माय डियर मेजरिंग एयर एंड गैस वेलोसिटी करेक्ट दैट इज इसका थ्री होगा सो ऑप्शन थ्री किसमें है थर्ड वाले में ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होगा सी देखो टाइम कैसे सेव करना है हाउ यू हैव टू सेव द टाइम जस्ट कॉमन ऑप्शन को बिल्कुल चेक नहीं करता वो ऑटोमेटिक राइट होंगे ओके ऑटोमेटिक राइट हो जाएंगे वो हियर वी गो माय डियर व्हेन फ्राउडे नंबर इज मोर देन वन देन फ्लो इज टर्म एज माय डियर इसको मैंने पहले ही बताया था ये रिपीटेड क्वेश्चन है अगर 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 फ्राउडे नंबर एक से ज्यादा हो जाए तो माय डियर इसको क्या बोलते हैं then it is what my dear
अच्छा पार्टी कैन यू टेल मी कब बोलेंगे इसको? जब प्राउड नंबर एक से ज्यादा हो जाता है तो क्या बोलते हैं माय डियर? टोरेंशियल शूटिंग फ्लो और व्हाट? क्या बोलेंगे इसको? यस बच्चा पार्टी बी फास्ट ऑप्शन नंबर वेरी गुड दैट इज सुपर क्रिटिकल शूटिंग और टोरेंशियल फ्लो बोलते हैं हम लोग इसको. क्या बोलते हैं? वेयर मोर देन वन, तो इसको शूटिंग फ्लो बोलेंगे या तो टोरेंशियल बोलेंगे माय डियर, और या तो सुपर क्रिटिकल फ्लो. ठीक है, आई होप एवरीबडी गॉट इट. ये कर चुके हैं हम लोग, ये इसको मैंने पहले भी करवा दिया था आपको, राइट ना? इसमें टोरेंशियल बताया था, ट्विंकल बताया था, सब क्रिटिकल बताया था, सब हो चुका है. अगर आप पिछले की एक दो वीडियो देखेंगे उसमें मिल जाएगा. करेक्ट, हियर वी गो फर्स्ट. मर्करी इज यूज इन बैरोमीटर बिकॉज ऑफ इट्स, यहां पे प्रेशर गायब है. क्या लगाओगे ऑप्शन? मेल्टिंग पॉइंट. क्या इसका मेल्टिंग पॉइंट माय डियर? मर्करी का मेल्टिंग पॉइंट क्या है? मर्करी का मेल्टिंग पॉइंट है माय डियर, लो मेल्टिंग पॉइंट इज द राइट ऑप्शन, एंड इट इज व्हाट 38.9 डिग्री सेंटीग्रेड. मान लो 39-40 डिग्री सेंटीग्रेड ना, हाई डेंसिटी के कारण नहीं. मेन थिंग इज दैट इट हैव द लो मेल्टिंग पॉइंट. यस इट इज, इट हैव द हायर डेंसिटी, नो इशू. हायर डेंसिटी बिल्कुल राइट है वो, बट यहां पे जो है बैरोमीटर में यूज करते हैं जस्ट बिकॉज कि उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है दैट इज लो. दैट इज ऑप्शन नंबर फोर को यहाँ प्रेफरेंस मिलेगी. ओके जगदीश, यू आर मोस्ट वेलकम. हियर आई गो माय डियर, चले आगे. द प्राइमरी शियर जोन ड्यूरिंग मेटल मशीनिंग लाइज बिटवीन. प्राइमरी शियर जोन जो होता है कहां लाई करेगा, किसके बीच लाई करेगा? दैट यू हैव टू टेल मी माय डियर. प्राइमरी शियर जोन लाइज बिटवीन, हाँ जी बच्चा, वर्कपीस एंड मेटल चिप. किसमें होगा ये? वर्कपीस एंड मेटल चिप, राइट? सो माय डियर, व्हिच ऑप्शन इज गोइंग टू बी करेक्ट? इट इज मेटल वर्कपीस एंड मेटल चिप, नंबर फोर. नंबर फोर और नंबर टू, चेक इट आउट माय डियर, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? फोर्थ वर ही करेक्ट होगा माय डियर. ओके, सेकेंडरी जोन कहां होगा माय डियर? मेटल चिप एंड कटिंग टूल, राइट? मेटल चिप एंड कटिंग टूल के बीच में माय डियर, दैट इज मेटल चिप एंड कटिंग टूल, इसके बीच में कौन सा होगा? सेकेंडरी. अब टर्शरी की बात करें, टर्शरी कहां होगा? टर्शरी जो होगा वर्क पीस एंड टूल के बीच में जो होगा, दैट इज व्हाट टर्शरी, दैट इज व्हाट माय डियर, टर्शरी बेटा, दैट इज टर्शरी. आई होप यू गॉट इट एवरीबॉडी. क्लियर हो गया होगा कि दैट प्राइमरी जोन कहां लाया होता है, सेकेंडरी शियर जोन कहां लाया होता है, एंड टर्शरी कहां होता है. ओके, सो कीप इन माइंड, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. चले आगे. लेथ मशीन कैन नॉट कैरी आउट, फेसिंग करती है, टर्निंग भी कर देगी, ड्रिलिंग भी कर देगी, प्लेनिंग नहीं कर पाएगी, प्लेनिंग का फंक्शन नहीं कर पाएगी लेथ मशीन. यस और नो? लेथ मशीन कैन परफॉर्म फेसिंग, आपने देखा होगा प्रैक्टिकल्स में, टर्निंग भी कर देती है, ड्रिलिंग आपको पता है कर देती है, करेक्ट ना? सो इट शुड नॉट परफॉर्म द प्लेनिंग ऑपरेशन. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. फिलेट वेल्ड थ्रोट, फिलेट वेल्ड जो थ्रोट होता है वो क्या होता है माय डियर? फिलेट वेल्ड थ्रोट इज व्हाट? इट इज अ परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यस और नो माय डियर? यस और नो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है नहीं होता, प्लीज टेल मी. यस और नो माय डियर? यस, इट इज अ परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम द रूट टू द हाइपोटेन्यूस, राइट? यस, नंबर वन. ये सबको पता होगा बिकॉज इसको आपने कई बार यूज भी किया हुआ है मशीन डिजाइन में. मशीन डिजाइन में हम खूब यूज करते हैं इसको, करेक्ट ना? यस और नो माय डियर? यस. चले आगे. हियर वी देखो, इन्वेस्टमेंट कास्टिंग इज यूज फॉर, इन्वेस्टमेंट जो कास्टिंग होती है वो किसके लिए यूटिलाइज होती है? इन्वेस्टमेंट कास्टिंग किसके लिए यूटिलाइज करते हैं आप बच्चा पार्टी? वेरी गुड, सम पीपल हैव आंसर, दैट इज शेप्स व्हिच मेड बाय डिफिकल्टी यूजिंग कॉम्प्लेक्स पैटर्न इन सेम कास्टिंग, राइट? नो इट्स नॉट राइट आंसर माय डियर, प्लीज टेल मी. वेरी गुड, इट्स नंबर थ्री. वेरी गुड अवेद, शेप्स व्हिच आर वेरी कॉम्प्लेक्स एंड इंट्रिकेट एंड कांट बी कास्ट बाय एनी अदर मेथड्स, दैट इज नंबर थ्री. नंबर थ्री विल बी द राइट ऑप्शन ओवर हियर, दैट इज द नंबर थ्री विल बी द राइट ऑप्शन ओवर हियर. आई होप यू गॉट इट माय डियर. यस और नो?
Yes or no, my dear? Very good. Yeah, your option. Number three is right. Very good. Here we go for next one. Chale aage. Very good. Two cutters are mounted on the arbor so that two faces are machined simultaneously is known as, my dear. Simultaneously, two faces, agar kya ho rahi hai, my dear, machine ho rahi hai. So, usko kya bolenge, kaun si milling bolenge. Very good, Abhit. Perfect. Perfect is perfect. Puran Singh, bilkul galat hai. Puran Singh, bilkul galat hai, beta. Harshit, no, Harshit, Harish. Harish gang nahi hoga. That will be straddle. What, my dear? That will be straddle milling. Kya hoga? Straddle milling hoga, my dear. I hope you got it. Straddle milling. Correct na? Gang milling kya hota hai? Right? Two or more cutters. Us do ya do se jyada cutters simultaneously having the same or different dia. Unka jo dia bhi hoga, gang milling mein, ek to do se jyada honge, jo simultaneously cut kar rahe honge. Second thing hai, ki unke diameters alag alag ho sakte hain. Okay? Diameters alag alag ho sakte hain, my dear. टू कटर बोला है लेकिन इसमें दो से ज्यादा होते हैं गैंग मिलिंग में. गैंग मिलिंग में दो से ज्यादा. डिस्काउंट कोड आपको कुछ नहीं है, 299 में मिल रहा है. ठीक है. इन अ सिंपल माइक्रोमीटर विथ अ स्क्रू पिच 0.5 mm. ठीक है. एंड डिवीजन ऑन द थिंबल इज 50. ठीक है. रीडिंग करस्पॉन्डिंग टू 5 डिविजन्स ऑन द बैरल एंड 12 डिविजन्स थिम्बल इज वॉट, माई डियर. थिम्बल में 12 डिविजन के करस्पॉन्डिंग जो रीडिंग होगी वो बताना है. ये क्रिटिकल है तो आपको लिस्ट काउंट पता चाहिए. पहले लिस्ट काउंट निकालेंगे. ये सुन लो माई डियर. स्क्रू पिच कितना है? 0.5 mm. राइट. स्क्रू पिच कितना दिया है? 0.5 mm दिया है. तो और डिविजन ऑन थिम्बल 50 दिया है. एंड रीडिंग करस्पॉन्डिंग डिविजन ऑन बैरल कितना है? 5 डिविजन. And 12 division on thimble, right? Yes or no, my dear? So distance moved by thimble on main scale will be what, my dear? Thimble कितना distance move करेगा? 5 into 0.5, तो ये होगा 2.5. अरे हाँ यार ना, thimble इतना ही distance move करेगा ना, right? So my dear, अब distance कितना move करेगा thimble total इसके, right? 5 division के corresponding on the barrel and 12 division on the thimble, क्या होगा my dear? So पहले तो ये 2.5 आ जाएगा. प्लस ये 2.5 तो करेगा ही करेगा. करेक्ट ना? एंड माय डियर अब क्या आ जाएगा? लिस्ट काउंट. लिस्ट काउंट कितना हो जाएगा सर? लिस्ट काउंट हो जाएगा 0.5 डिवाइडेड बाय 50. लिस्ट काउंट मल्टीप्लाइड बाय, अब कितना डिवीजन आपको चलना है? आपको चलना है 12. बोला है ना 12 डिवीजन चलना है. तो माय डियर बताओ ऑप्शन कितना आ जाएगा? आई होप ये समझा कि नहीं समझा. कुछ लोगों को तो हवा नहीं लगी होगी. 2.62 mm. लिस्ट काउंट पता चला कैसे निकाला मैंने? लिस्ट काउंट क्या है? पिच डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ डिविजन ऑन व्हाट, माय डियर? सर्कुलर स्केल. पिच डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ डिविजन ऑन द सर्कुलर स्केल इज नथिंग बट योर लिस्ट काउंट, माय डियर. आई होप यू गॉट इट. यस और नो बच्चा पार्टी? इट इज 2.62 mm. ये आया आंसर सबका? आई होप. हवा नहीं लगी? हवा नहीं लगी? फिर से समझाएं, फिर से समझाएं, इसको डिटेल में समझाएं. बोलो बच्चा पार्टी. अरे बोलो रे बाबा. यस और नो? यस और नो माय डियर? ये समझ गया कि डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगा थिम्बल? ये समझा? ये समझा कि नहीं समझा? पिच, फिर आपको पिच का मतलब समझाना पड़ेगा. पिच मतलब एक रिवॉल्यूशन करने के बाद कितना डिविजन मूव हो रहा है. तो 0.5 था, 0.5 को मल्टीप्लाई करा कितने से? 5 डिविजन से. क्योंकि डिविजन कितने हैं थिम्बल पे? 5. स्टार्टिंग में देखो 5 थिम्बल दिए, पिच को मल्टीप्लाई कर दिया, तो 2.5 डिस्टेंस निकल के आ गया. जो डिस्टेंस मूव करेगा कौन? थिम्बल ऑन मेन स्केल पे. बात समझ आ रही है भाई? बात समझ आ रही है? देखो मेरी बात, मेरी बात. स्क्रू पिच 0.5, स्क्रू पिच 0.5 लिखा हुआ है. उसके बाद थिम्बल कितने डिवीजन है? 50. डिवीजन ऑन बैरल कितने हैं? 5. तो मेरे को ये बताओ जो डिस्टेंस ट्रैवल करेगा कौन? थिम्बल. किस पे? मेन स्केल पे. दैट विल बी 5 × 0.5, मतलब 2.5 आ जाएगा. That will be 0.25, right? अब ये बताओ कि जो distance travel करना है, what my dear, reading corresponding to 5 division हमें निकालना है on the barrel and 12 division on the thimble. मतलब thimble पे 12 division होंगे और barrel पे 5 divisions होंगे. Correct? तो 5 divisions के लिए हमने already निकाला, that is 2.5. तो 2.5 add कर लिया. 2.5 ये जो मैंने निकाला है
ये 2.5 पाई डिविजन का तो ही तो है, पाई डिविजन का निकाल लिया। अब मेरे को निकालना है जो 12 डिविजन है इसके, ये 12 डिविजन के लिए, तो मेरे को लगेगा पहले लिस्ट काउंट, मेरे को लगेगा लिस्ट काउंट। तो लिस्ट काउंट क्या होता है, लिस्ट काउंट हो जाता है माइक्रोमीटर के चक्कर में, मान लो पिच सर पिच डिवाइडेड बाय व्हाट माय डियर नंबर ऑफ डिविजंस ऑन थिंबल, तो कितने 50, तो वही किया है, ये हो गया मेरा लिस्ट काउंट। लिस्ट काउंट का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया कि पिच डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ डिविजन इन द थिंबल, माय डियर मतलब मिनिमम इतना डायमेंशन मेजर करेगा, लेकिन हमें कितने करने हैं 12, तो मल्टीप्लाई कर दिया 12, ये एक डिवीजन का हो गया ना, ये मिनिमम एक डिवीजन मतलब एक डिवीजन इतना मेजर करेगा। लिस्ट काउंट का मतलब क्या है कि कम से कम छोटे से छोटा रीडिंग जो रीड करेगा वो होता है लिस्ट काउंट। अब मेरे को ये बताओ अब हमें कितने डिवीजन चलाना है 12, तो 12 मल्टीप्लाई कर दी, आंसर आ गया। बोलो भाई समझा कि नहीं समझा, बात समझ आई कि नहीं आई, भाई फिर से रिपीट करूं, बच्चा पार्टी यस नो, यस अनिमेश अविनाश संजीव साई करण हैड यू गॉट इट, कैन आई रिपीट वंस अगेन, ऑल ऑफ यू गॉट इट नाउ? अरे भाई समझ में आया कि नहीं आया, भाई समझ में आया कि नहीं आया, मैं सबसे पूछ रहा हूं, जबीर अविनाश संजीव साई किरण जगदीश मिस्टर मैकेनिकल मिस्टर परफेक्ट हरीश यू गॉट इट, अविनाश यादव देखो ध्यान से, अभी ध्यान से सुनो, अभी फिर से बोल रहा हूं अविनाश मेरी बात देखो, मेरी बात देखो अभी ध्यान से सुनो, अविनाश आ गया ना, गॉट इट, वेरी गुड। चलो फिर व्हाट इज द फोर्स रिक्वायर्ड इन एक्सट्रूडिंग स्टील बिलेट इफ द डाया इज 220 mm, एक्सट्रूशन कांस्टेंट इज 400 मेगापास्कल, एक्सट्रूशन रेशियो इज 18, आपसे क्या पूछा है फोर्स, फोर्स इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है माय डियर, व्हाट इज मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड के लिए फॉर्मूला है सर, क्या फॉर्मूला है माय डियर, बोलो बच्चा पार्टी यस नो, पाई बाय 4 डी स्क्वायर, फोर्स रिक्वायर्ड विल बी व्हाट माय डियर, के इनटू एरिया दैट इज पाई बाय 4 डी स्क्वायर इनटू व्हाट माय डियर, एलएन ऑफ स्ट्रेन दैट इज एलएन ऑफ स्ट्रेन, करेक्ट। सो माय डियर ये कितना दिया है आपको 400 इनटू पाई बाय 4, डाया कितना 220 का स्क्वायर इनटू एलएन ऑफ 18, निकाल दो आंसर, सिंपल दैट इज 43.49 मेगा 94 मेगा, बहुत सिंपल था, वेरी गुड, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन, कैन वी गो अहेड, चलें आगे, चलो बच्चा पार्टी आगे चलो, फ्रिक्शन कोफिशिएंट इज इंक्रीज बाय 60% इन अ रोलिंग ऑपरेशन, देन मैक्सिमम पॉसिबल रिडक्शन पर पास इंक्रीज बाय then maximum possible reduction per pass will be increased by what my dear, can you tell me, yes my dear, bolo jaldi se, delta h not kya hota hai my dear, delta h kya hota hai, ye hota hai mu square r, ye pata hai aapko, right, n scale mein kya hoga, aapne kitne se increase kar diya, jo aapne abhi increase kara 60% se na, so ye kya ho jayega bachcha party, it is 1.6, right, yes or no, 1.6 से इंक्रीज कर दिया म्यू को, तो 1.6 का स्क्वायर म्यू स्क्वायर ये आर हो जाएगा जो आपने अभी इंक्रीज करा, राइट, सो परसेंटेज इंक्रीज कितना हो जाएगा माय डियर, परसेंटेज इंक्रीज क्या है, म्यू स्क्वायर आर कैंसिल और ये नीचे से, सो माय डियर ये देखो 1.6 का स्क्वायर माइनस 1 डिवाइडेड बाय व्हाट माय डियर, 1 डिवाइडेड बाय 1 ना, कितना आया बच्चा पार्टी, इट इज ये आ रहा है माय डियर, ये आएगा 156 मल्टीप्लाई बाय 100 करोगे ना 156%, मतलब आंसर क्या आ जाएगा, वेरी गुड, ठीक है, कैलकुलेशन के लिए टाइम दिया करें आप, ओके ठीक है, चलो देखो मेरी बात, मेरी बात देखो, तो यार यहां पे देखो इसका स्क्वायर क्या होता है, इसका स्क्वायर क्या होता है, 16 का स्क्वायर क्या होता है 256 क्या होता है माय डियर, अरे 256 होता कि नहीं होता, 16 का स्क्वायर करके देख लो भाई, 256 होगा, 256 में 2 पॉइंट बिंदी लगा दी, माइनस 1 कर दिया, 156 बचा, 156 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, 156 आ गया, स्क्वायर याद चाहिए, बहुत सिंपल है, 16 का स्क्वायर 256 माइनस 1 156 मल्टीप्लाई बाय 100 156 मतलब 1.56 होगा, मल्टीप्लाई 100 करोगे 156 आ जाएगा, अच्छा ये आसान था, ठीक है चलो, द फास्टेस्ट मेथड फॉर मैन्युफैक्चरिंग गियर इज व्हाट माय डियर, कल भी बताया था इस क्वेश्चन को,
जो फास्टेस्ट मेथड होगी गियर मैन्युफैक्चरिंग के लिए वो कौन सी होगी? बच्चा बाड़ी बी फास्ट, वेरी गुड। अरे वाइस फ्रॉम वाइसलेस, ठीक है ले लिया, एक बार ले लिया, आप कई बार ले लेंगे, डोंट वरी। ठीक है हॉबिंग, बस रेगुलर आइए आप, गियर हॉबिंग माय डियर। सर्कुलर ब्लैंक ऑफ 60 mm इज टू बी पंच आउट फ्रॉम अ मेटल शीट ऑफ 2 mm थिकनेस, टेक रेडियल क्लियरेंस 0.1 mm, डाया ऑफ पंच विल बी। आपसे पूछ रहा है कि डायमीटर क्या होगा पंच का, व्हाट इज अ डायमीटर फॉर द पंच माय डियर, कैन यू टेल मी? बच्चा पार्टी यस, पंच साइज क्या हो जाएगा? इट इज अ ब्लैंकिंग ऑपरेशन, क्या है माय डियर? ब्लैंकिंग ऑपरेशन है, तो पंच साइज क्या होगा? डी माइनस टू सी। अरे पंच साइज क्या होगा? सर्कुलर ब्लैंक, ब्लैंकिंग ऑपरेशन है ना, तो पंच साइज क्या होगा माय डियर? डाया कितना है? डाया कितना? 60। अरे बोलो भैया, 60 माइनस 2 इंटू क्लियरेंस कितना? 0.1। निकालो आंसर कितना, इट इज व्हाट? 59.8। आएगा कि नहीं आएगा बोलो? अरे भैया ये कितना हो जाएगा? 0.2 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 59.8। इसमें क्या कैलकुलेशन करना है? नंबर 3, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड एवरीबॉडी, वेरी गुड। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। द कोफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड इज फाउंड टू बी 0.2, देन व्हाट इज द रेशियो ऑफ डब्ल्यू मैक्स अपॉन डब्ल्यू मिनिमम? इनका रेशियो क्या होगा अगर आपको ये पता चल गया तो? तो माय डियर आपको याद हो या ना याद हो, मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था कि डब्ल्यू मैक्स अपॉन डब्ल्यू मिनिमम, अगर नहीं याद हो तो अब याद कर लीजिएगा, 2 + CS / 2 - CS, याद रखना 2 + CS / 2 - CS। तो माय डियर ये क्या हो जाएगा? 2 + 0.2 दैट इज 2.2, 2 - 0.2 1.8। आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? एक बार तो जाएगा ही जाएगा, ये बात तो श्योर है। ठीक है, एक बार मतलब ये आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं है और ये भी आंसर, अब ये भी आंसर नहीं है। अब 1.22 जाएगा, देखो 22 एक आया, अगर 22 मान लें, इसको 18 मान लें, 22 एक आया, 4 बचेगा, मतलब 18 × 36, मतलब ये आंसर होगा नंबर 3, 1.22, वेरी गुड। चले आगे, हियर वी गो। लोकस ऑफ ट्रेस, ये मैंने प्रूफ करके दिखाया है आपको, इट हैज बीन ऑलरेडी प्रूफ। कुछ लोगों को लग रहा होगा सबने हवा से निकाल लिया, हवा से नहीं निकाला, प्रूफ किया इसको, ऑलरेडी प्रूफ। लोकस ऑफ ट्रेस पॉइंट इफ द फॉलोअर इज मूव अराउंड द कैंप इज नोन एज माई डियर, लोकस ऑफ द ट्रेस पॉइंट इफ द फॉलोअर इज मूव अराउंड द कैंप माई डियर, उसको क्या बोलते हैं बच्चा पार्टी हम, उसको क्या बोलेंगे? पिच कर, वेरी गुड, दैट विल बी वॉट माई डियर? पिच कर, पिच कर, वेरी गुड। ओके एंड पिच कर, वेरी गुड, दैट इज पिच कर माई डियर। और इस पिच कर्व को टेंजेंशियल जो सबसे छोटा सर्कल ड्रॉ होता है वो क्या होता है बेटा? प्राइम सर्कल। ये क्या होता है? टेंजेंशियल, ड्रॉन टेंजेंशियल टू द पिच कर्व, ये तो पता होगा आपको, वेरी गुड। पिच सर्कल, पिच कर्व होगा भाई, पिच कर्व, दैट विल बी प्राइम सर्कल, जो मैं अभी बता रहा था कि अगर पिच कर्व के टेंजेंशियल ड्रॉन है स्मॉलेस्ट सर्कल, सो दैट सर्कल इज नोन एज व्हाट? प्राइम सर्कल। आई होप यू गॉट इट, यस और नो? यस और नो बच्चा बाड़ी, हियर वी गो। चले आगे, बेस सर्कल क्या होगा माय डियर? ये बेस सर्कल होगा, ये किसके टेंजेंशियल होगा? कैम प्रोफाइल के, इट इज टेंजेंशियल एंड इट इज अ स्मॉलेस्ट सर्कल, कैम का सेंटर इसका सेंटर सेम होगा। ओके यस और नो? यस और नो माय डियर? इसका सेंटर, बेस सर्कल का सेंटर और कैम का सेंटर दोनों कोइंसाइड करेंगे। स्लाइडर मूविंग इन अ कर्व सरफेस विल हैव इंस्टेंटेनियस सेंटर, स्लाइडर मूविंग ऑन अ कर्व सरफेस कहां पे होगा? एट द सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। बहुत बेसिक चीज पूछी है ये, वेरी गुड, इमेजिनरी सर्कल, वेरी गुड माय डियर, हियर वी गो। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग मैकेनिज्म जनरेट्स इंटरमिटेंट रोटरी मोशन फ्रॉम कंटिन्यूअस रोटरी मोशन माय डियर, कैन यू टेल मी आंसर फॉर दिस वन? बच्चा पार्टी, स्पोचियो, जेनेवा, क्लिप्टिकल, विटवर्थ, जो आपको इंटरमिटेंट सप्लाई देगा, एंड दैट विल बी व्हाट माय डियर? वेरी गुड, दैट विल बी जेनेवा, इट इज जेनेवा। नॉकिंग इन स्पार्क इग्निशन इंजन कैन बी रिड्यूस बाय इंक्रीजिंग कंप्रेशन रेशियो, इंक्रीजिंग इनलेट एयर टेम्परेचर, इंक्रीजिंग कूलेंट वाटर, रिटार्डिंग द स्पार्क एडवांस, माय डियर कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? वेरी गुड, इट इज ऑप्शन नंबर, यस, वाइस फ्रॉम वाइसलेस, इट इज ऑप्शन नंबर 4 माय डियर, वेरी गुड अभित।
और सेम कंप्रेशन रेशियो, जब भी कभी सेम कंप्रेशन रेशियो आ जाए ऑटो साइकिल सबसे ज्यादा इफिशियंसी देगी, ड्यूल साइकिल हमेशा सेंटर पर रहेगी, करेक्ट। सो ऑटो देन ड्यूल देन डीजल। और अगर प्रेशर रेशियो पूछता तो अगर सेम प्रेशर रेशियो बोलता देन माय डियर दिस विल बी करेक्ट, प्रेशर रेशियो के लिए वाली करेक्ट होती, करेक्ट ना। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। इन एन एसआई इंजन वेरी हाई कंप्रेशन रेशियो कैन नॉट बी यूज्ड, बिकॉज क्यों नहीं यूज कर सकते हाई प्रेशर रेशियो एसआई इंजन में, बिकॉज इट विल कॉज नॉकिंग, राइट। यस और नो, ये तो मेरे को भी पता है, आपको भी पता है, बट उन्होंने क्या पूछा है। वेरी गुड। स्पार्क होने से पहले ही उसका सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर आ जाएगा एंड इट विल अचीव एंड स्टार्ट बर्निंग, दैट विल लीड टू द नॉकिंग, राइट। इट्स ऑप्शन नंबर फोर। वेरी गुड। मेन एडवांटेज ऑफ टू स्ट्रोक इंजिन ओवर फोर स्ट्रोक इंजिन इज, कौन सा एडवांटेज है बच्चा पार्टी, व्हाट इज द मेन एडवांटेज। मोर यूनिफॉर्म टॉर्क ऑन द क्रैंकशाफ्ट, ये बिल्कुल सही है। मोर पावर आउटपुट फॉर सिलेंडर, मोर पावर आउटपुट फॉर सिलेंडर ऑफ सेम डायमेंशन, करेक्ट। Absence of valves, right? That is all of the above. That is all of the above. All of the above will be the right option. Very good. Chale aage. Here we go. When a spark plug shows white deposits on its face, it can be concluded that. Kya conclude karenge hum? Agar white deposit aa rahi hai, my dear, it means what? कि जो इंजन रन हो रहा है बहुत ही लीन मिक्सचर में रन हो रहा है। इंजन रनिंग ऑन टू लीन मिक्सचर, बहुत ही ज्यादा लीन मिक्सचर है। इट इज वन ओनली, वन वन वन, नॉट टू, इट इज वन। रिच मिक्सचर नहीं, लीन होगा, लीन, दैट विल बी लीन माय डियर। अपोजिट बोल गए आप शिव प्रसाद, इट्स नॉट थ्री बेटा, इट्स वन। फोर नहीं होगा, इट इज वन माय डियर, आई रिपीट, इट शुड बी ऑप्शन नंबर वन। ओके, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। चले आगे। चल, इक्वेशन ऑफ फ्री वाइब्रेशन सिस्टम इज गिवन बाय दिस, इट्स नेचुरल फ्रीक्वेंसी वुड बी, एंड नेचुरल फ्रीक्वेंसी किसमें पूछी है, हर्ट्ज में, हर्ट्ज में पूछी है, राइट। सो माय डियर, अब आप मेरे को ये बताएंगे कि एम कितना है यहाँ पे, देखो एम एक्स डबल एक्स प्लस सी एक्स प्लस के एक्स इज इक्वल टू जीरो होता है, करेक्ट ना। यस और नो, यस और नो बच्चा पार्टी, करेक्ट। सो माय डियर, अब आप देखेंगे एक बात, तो यहां पे ये जो है ये है, तो ये तो जीरो हो गया। सो माय डियर, के की वैल्यू कितनी है, 64 पाई स्क्वायर। एम की वैल्यू कितनी है बेटा, वन, क्योंकि इसका कोफिशिएंट वन है, राइट। यस और नो माय डियर, यस और नो बच्चा पार्टी। सो मेरे को अभी फाइंड आउट करना है एफ, एफ विल बी इक्वल टू वन बाय टू पाई अंडर रूट ऑफ, अंडर रूट क्या हो जाएगा माय डियर, के बाय एम, दैट्स वेरी सिंपल। सो इट शुड बी वन अपॉन टू पाई अंडर रूट ऑफ 64 पाई स्क्वायर, माय डियर बाहर आएगी 8 पाई, 8 पाई आएगी, so 8 pi divided by 2 pi गुजर गया, चार आंसर आ जाए, 4 hertz, 4 hertz, very good, that is 4 hertz my dear, 4 hertz होगी। here I go for next one, m, a mass m vibrates on a frictionless platform between two sets of springs having individual spring constant as shown in the figure below, what is the combined spring constant of system, combines क्या होगा। तो my dear पहले देखो, पहले इधर क्या होगा, तीनों तीनों किसमें है, पैरेलल में, अरे हाँ या ना, पहले तो देखो ये जो है ये तीनों पैरेलल में है तो इनका 4k हो जाएगा, ये तीनों पैरेलल में है एक साइड, तो पहले तो 4k हो गया, और ये दोनों पैरेलल में है इधर वाले, तो ये हो गया 3k। अब ये दोनों के दोनों किसमें है माय डियर बच्चा पार्टी बोलो, ये दोनों के दोनों किसमें है, फिर ये दोनों पैरेलल हो जाएंगे तो 7k आ जाएगा आंसर, अरे 7k आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा आंसर, 3 12 by 7 बता रहे, बताओ, अरे 3 कैसे होगा भाई साहब, अरे 7k आंसर होगा यार, 3k मार रहे हैं लोग, बताओ, अरे भैया 7k आंसर हो जाएगा। देखो फिर से एक बात सुन लो, पहले देखो समझा रहा हूं ध्यान से, ये k प्लस 2k प्लस k कितना हो गया 4k हो गया, अब ये भी पैरेलल में है, ये भी पैरेलल में, सर 3k हो गया। अब ये दोनों ब्लॉक, सॉरी ये ब्लॉक ऐसा है, एक इधर लगा है 4k का और एक इधर लगा है 4k का, ये भी फिक्स है, नीचे वाला भी फिक्स ही है ना, मैं एक काम करता हूं इस फिक्स वाले को ऐसा बना लेता हूं, क्या दिक्कत है, ये जो दोनों पैरेलल 4k प्लस 3k 7k ना हो जाएगा, आंसर विल बी नंबर वन। वेरी गुड, हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन।
For vibrating system, the damping factor is unity. Then system is what, my dear? Critically damped. क्या होगा? Critically damped होगा. क्या होगा बेटा? Critically damped होगा. Right? Yes, my dear. क्या होगा? Critically damped होगा. अगर एक बात और सुन लो. Very good. That is what critically damped. Less than or होता under damped. एक से ज्यादा होता over damped. Transmissibility is defined as, my dear. Transmissibility क्या बोलते हैं transmissibility को? It is nothing but what, my dear? Ratio of force transmitted to the foundation. नहीं, ratio of force transmitted to foundation to the input force. Number two. Yes or no? It is number two. So here we have a last question of today's session, my dear. अब हमारे पास last question today's session का. It is over here. If both the mass m and simple pendulum and its length l are double, then period will be. पीरियड पे क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो पीरियड आपको पता होना चाहिए. पहले पीरियड का तो फॉर्मूला पता होना चाहिए. एंड पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है माय डियर? T इज इक्वल टू 2 पाई अंडर रूट ऑफ एल बाय जी. मतलब T डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एल के. करेक्ट? यस और नो बच्चा पार्टी? सो T2 बाय T1 दैट विल बी नथिंग बट वॉट माई डियर? अंडर रूट ऑफ L2 बाय L1. So under root of L2 by L1, so that will be equal to 2L upon L, LL guzar gaya, under root 2, matlab 1.41. So definitely increase by 1.41, right? Yes. My dear, here we have finished today's question. So I want to let you know, daily at 3 p.m. we are going to meet, okay? Telegram channel ka link jo hai description mein diya hai video ki. And my dear, tomorrow will come with mock number 10. Mock number 9 has been over. Okay, and we have a daily class at 3 p.m. 3 p.m. daily class for HPCL and HAL. Okay, and my dear, one more request to you guys that if you are interested, agar aap interested hain live coaching mein, what is, okay, see, boiler pressure mein and jo cooker bol rahe hai na, in dono mein difference kya hoga? In dono mein difference ye hai, my dear, ki pressure ka difference hai. You cannot say कि जो वॉल है अपना प्रेशर कुकर है वो बॉयलर है. नो, इट्स नॉट लाइक बॉयलर. जो IBRD एक्ट है, दैट इज इंडियन बॉयलर रेगुलेशन एक्ट 1923, बॉयलर उसके अंडर रजिस्टर्ड होता है. टूडे वी हैव डिस्कस अराउंड आई थिंक 85 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं हम लोगों ने. ओके, सो बच्चा पार्टी, विल सी इन द नेक्स्ट क्लास. एंड कोई भी कोर्सेस आप परचेस करना चाह रहे हैं टेक्स्ट बुक से, तो बच्चा बाटी, आई विल सजेस्ट कि आप यूज करें कोड धीरज डी. ओके, तो बच्चा बाटी, विल सी इन द नेक्स्ट क्लास. तो टेक केयर, बाय बाय, शब्बा खैर. वन मोर थिंग दैट आई वांट टू ऐड, प्लीज स्टे एट होम, स्टे सेफ, स्टे ऑनलाइन विद द testbook.com. जय हिंद, जय मां भारती, वंदे मातरम. एंड जाने से पहले आई वॉन्ट टू टेल यू दैट प्लीज सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट नोटिफिकेशन फ्रॉम फॉर द न्यू वीडियोज माय डियर. ओके, सो ये करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे आप जाने से पहले. ठीक है बच्चा बाटी? सो बच्चा बाटी, विल सी यू. ओके सर, जिस JKSSB JEE पेपर्स, ओके, अच्छा JKSSB जम्मू कश्मीर का वो भी करा देंगे, डोंट वरी. वॉइस फ्रॉम वॉइसलेस डेफिनेटली करवा देंगे, डोंट वरी, विल प्लान एंड डेफिनेटली हम लोग आएंगे उसके साथ. सो थैंक यू माय डियर.